ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم وقال تعالى ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون وقال تعالى ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنكم على بينة من ربكم ما لم تظهر فيكم سكرتان سكرة الجهل وسكرة حب العيش وأنتم تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتجاهدون في سبيل الله وإذا ظهر فيكم حب الدنيا لا تأمرون بالمعروف ولا تنهون عن المنكر ولا تجاهدون في سبيل الله القائلون يومئذ بالكتاب والسنة كالسابقين الأولين من المهاجرين والأنصار وقال النبي صلى الله عليه وسلم أيها الناس إن الله سبحانه وتعالى يقول مروا بالمعروف وانهوا عن المنكر قبل أن تدعوا فلا أجيب لكم وتسألوني فلا أعطيكم وتستنصروني فلا أنصركم وقال النبي صلى الله عليه وسلم ألا فليبلغ الشاهد منكم الغائب أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم میرے محترم دوستو بزرگو اور بھائیو حضرات انبیاء کرام کا دنیا میں تشریف لانا اور اللہ کا انبیاء کرام کو بھیجنا انسانوں کو ان کی زندگی کا مقصد بتلانے کے لیے تھا کہ اللہ نے انسان کو کتنے بڑے مقصد کے لیے پیدا کیا اور انسان کی کامیابی کس چیز میں آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک 124,000 انبیاء کرام اور ایک روایت کے مطابق 200,000 انبیاء کرام آئے ہر قوم میں اللہ نے ڈرانے والا کوئی رسول کوئی نبی بھیجا وَإِن مِّنْ أُمَّةٍ إِلَّا خَلَا فِيهَا نَذِيرٌ اور تمام انبیاء نے بعثت اور ذمہ داری ملنے کے بعد پوری زندگی اور ساری صلاحیتیں انسانوں کو اللہ کی طرف بلانے میں اللہ کے دین پر ڈالنے میں لگائی نبی کے آنے سے ایک محنت وجود میں آتی تھی اور بنیادی طور پر حضرات انبیاء کرام اللہ کی طرف بلا کر کلمہ توحید کے ذریعے اللہ کی پہچان کرواتے تھے اور اللہ کی ذات پر ایمان اللہ کی ذات پر توکل اور اعتماد اس کی طرف دعوت دیتے تھے کیونکہ ہدایت انسان کی سب سے بڑی دولت ہے سب سے بڑے علم والا کلمہ لا الہ الا اللہ اس سے انبیاء کرام کی دعوت کی ابتدا ہوتی یا قوم اعبدوا اللہ اپنائیت کے ساتھ
शफ़क़त और हमदर्दी के साथ सारा कुछ लगाने के जज्बे से और जो कुछ इंसानों के पास है उसकी तरफ नज़र न करते हुए हत्ता के कलिमा शुक्र सुने इसकी भी उम्मीद नहीं, सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए अल्लाह के खजानों पर एतमाद करते हुए हजरत अंबिया किराम अपनी कौमों को बुलाते थे। या कौम अब्दुल्लाह, अपना ये ज़ाहिर ऐ मेरी कौम, अकेले अल्लाह की इबादत करो, अल्लाह के अलावा कोई इबादत के लायक नहीं। इस ला इलाहा इल्लल्लाह की दावत से, क्योंकि सबसे बड़े इल्म वाला कलमा, इल्म कितनी ज़रूरी चीज़ है इंसान के लिए, अल्लाह ने इल्म उतारा, बाकी जितनी कायनात है, आता कुल्ल शैइन खल्क़हु सुम्मा हदा, अल्लाह ने हर चीज़ को उसका वजूद अपनी कुदरत से अता फरमाया, और इंसान और जिन्नात के अलावा पत्थर हों, डले हों, दरख्त हों, जानवर हो, आसमान हो, ज़मीन हो, सूरज, चाँद, सितारे, ये दरिया, ये नबातात, ये जमादात, सब ने कैसे इस्तेमाल होना है अल्लाह उसको हिदायत दे देता है, और हर एक अल्लाह की तस्बीह में मशगूल है। सब्बहा लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द, युसब्बिहु लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द, हर एक कायनात में से हर मखलूक अल्लाह की तस्बीह में मशगूल है। अल्लाह फरमाते हैं तुम इसकी तस्बीह को नहीं जानते, तुम उनकी नमाज़ों को नहीं जानते, कायनात में से कोई चीज़ अल्लाह की नाफरमानी नहीं कर सकती, लेकिन ये इंसान जब दुनिया में आया, अल्लाह ने तुम्हें तुम्हारे माओ के पेटों से निकाला, तुम कुछ भी नहीं जानते थे, क्योंकि इसके लिए अल्लाह ने आसमानों से इल्म उतारा, जिब्राइल अलैहिस्सलाम के ज़रिए एक इल्म अल्लाह ने भेजा, वही के ज़रिए। जिब्राइल अलैहिस्सलाम कैसे फरिश्ते हैं, ज़ी क़ुव्वतिन अमीन, क़ुव्वत वाले हैं, ये खलाओं की कोई तागूती क़ुव्वत, अल्लाह के अमर और अल्लाह के भेजे हुए इल्म इंसान के लिए उसमें कोई ज़ाती नहीं करा सकते, अमीन ज़ाती तौर पर भी वो अमीन है, अपनी तरह से भी ज़ाती नहीं कर सकते। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम इंसानों के लिए इल्म लेकर आ रहे हैं, हज़रात अंबिया किराम अपनी कौमों को इल्म से इब्तिदा कर रहे हैं, और सबसे बड़े इल्म वाला कलमा, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तमाम नबियों को जो इल्म दिया गया और मुझे जो कुछ अंबिया को दिया गया वो सारा इल्म दिया गया और मुझे उससे ज़्यादा भी दिया गया, तो इस पूरे इल्म के मजमू के ऊपर और चोटी की चीज़ और अफजल वला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक ला, इसका यकीन है। इस इल्म से अंबिया ने शुरू किया और ये कलमा सारी कायनात से सबसे अफजल है, जिसे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ने अपनी हम कलामी का मर्तबा अता फरमाया, बराह रास्त अल्लाह बात फरमा रहे हैं, और अल्लाह ने उनको नबी बनाकर बनी इसराइल की तरफ भेजा, फिरौन की तरफ भेजा, कितने मौजज़ात जाहिर हुए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अर्ज करते हैं, ए अल्लाह खुसनी भी कलिमतन अज़कुरु कबीहा, कि मुझे कोई खसूसी कलमा दीजिए मैं जिसके ज़रिए से आपको याद करूँ। अल्लाह की तरफ से जवाब आया, ऐ मूसा ला इलाहा इल्लल्लाह कहो। तो उलमाए किराम फरमाते हैं कि मूसा अलैहिस्सलाम के दिल में शायद ये ख्याल आया, ये कलमा तो इसकी दावत से इब्तिदा होती है, हर इंसान इस कलमे को बोलता, हर मुसलमान इस कलमे से ही इब्तिदा करता है, तो मैं तो अपने लिए खसूसी कलमा मांग रहा हूँ जो किसी और को ना मिले। फिर अल्लाह ने दोबारा फरमाया, इन्होंने अर्ज़ किया, ए अल्लाह मुझे कोई खसूसी कलमा अता फरमाइए, अल्लाह ने फरमाया ला इलाहा इल्लल्लाह कहो। फिर तीसरी मरतबा खुसनी बे कलिमतन अज़कुरु कबीहा, फिर अल्लाह की तरफ से जवाब आया कि ला इलाहा इल्लल्लाह कहो। फिर अल्लाह ने फरमाया, ए मूसा लो अन समावात सब वल अरादीन सब बिजमी मा फीहिन व अलैहिन व मा फौकहुन वुदअत फी कफ्फ वला इलाहा इल्लल्लाह फी कफ्फ लरजहत बिहिन ला इलाहा इल्लल्लाह। सातों ज़मीन, सातों आसमान जो इसके बीच में और ऊपर और तहतु सरा तक नीचे है, इस सब कायनात को एक मजमूआ बनाकर तराजू के एक पलड़े में रखा जाए,
और ला इलाहा इल्लल्लाह ये कलमा जो अल्लाह ने दिया है अंबिया को और अंबिया इंसानों पर पेश करते हैं, इस कलमे को दूसरे पर्दे में रख दिया जाए, लरजहत बिहिन ला इलाहा इल्लल्लाह, तो ला इलाहा इल्लल्लाह वाला पलड़ा भारी हो जाएगा। इतना ऊंचा कलमा, सबसे बड़े इल्म वाला कलमा और सबसे सारी कायनात से अफजल ईमान वाला, क्या खुशकिस्मत है कि उसकी ज़िंदगी और बोलों की इब्तिदा इस कलमे से होती है, इल्म की इब्तिदा इस कलमे से। पहले तो अल्लाह की ज़ात पर यकीन है, अल्लाह की सिफात पर यकीन है, ये जानना है कि अल्लाह के अलावा कोई इबादत के लायक नहीं। फिर इल्म आगे कि अल्लाह चाहता क्या है, किस लिए अल्लाह ने हमें यहाँ भेजा, उसकी चाहतों के इल्म में लगना, ये ज़िंदगी इसके लिए। इसलिए तमाम अंबिया किराम की मेहनत की इब्तिदा बिगड़े हुए इंसानों को बनाने में इस ला इलाहा इल्लल्लाह की दावत से, क्योंकि नूह अलैहिस्सलाम से लेकर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक जितने भी रसूल और अंबिया भेजे गए बिगड़ी हुई और नाफरमान कौमों की तरफ, कि इंसान अपने ज़ाहिरी असबाब को देख कर और इन महदूद इनके वसाइल जो इसके पास हैं और जाहिर को देखकर और बाप दादा के तरीक़ों को देखकर ये ख्वाहिशात पर चलता है और दुनिया को मतमह नज़र बनाकर अपनी ज़िंदगी की तरतीब बनाता है, ये जहालत है। इसके लिए अल्लाह इस कलमे की दावत को देकर भेजते हैं और अम्बिया कराम इससे इब्तदा करते हैं। और सबसे ज़्यादा अरसा इस कलमे, क्योंकि इस कलमे के तकाज सबसे पहला यकीनों को बदलना, जज्बात को बदलना, अपनी ज़िंदगी के तरीक़ों को बदलना। यकीन की तब्दीली के कायनात अर्श से लेकर फर्श तक और जो है छोटे से चीज़ से लेकर जिब्राइल अलैहिस्सलाम तक, ये सारी मखलूक अल्लाह ने इसको अपने अमर से बनाया है, अपनी वक़ा में अल्लाह के मोहताज है और अल्लाह इसको चला रहे हैं। हर चीज़ के पास उसकी शक्ल, उसकी ताकत, उसकी सिफत ये अल्लाह की तरफ से रखी हुई है और अल्लाह इन चीज़ों को पैदा करने के बाद आज़ाद नहीं छोड़ा, सारी कायनात उसके कब्ज़े कुदरत में है। और अल्लाह इन असबाब का मोहताज नहीं, रोशनी देने में सूरज का मोहताज नहीं, वो खुद नूर है। अल्लाह पेट भरने में खाने का मोहताज नहीं। तो सारी कायनात की मौजूद है, इसमें सिफात हैं, ये चल रही है, नज़र आ रहा है, लेकिन करने वाली ज़ात पीछे अल्लाह की है। तो ये ईमान और यकीन सबसे बड़ी दौलत। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में मदीना मुनव्वरा में जो पहले आसमानी किताबें थीं उनके एक बहुत बड़े दो आलिम हुज़ूर की खिदमत में आए और हुज़ूर से पूछा, कायनात में सबसे बड़ी गवाही क्या है, किसी चीज़ को देखकर मालूम होकर उसकी गवाही देना ये है। कि सबसे बड़ी गवाही अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोशी अख्तियार फरमाते हैं, ये कायद जिब्राइल अलैहिस्सलाम अल्लाह की तरफ से वही लेकर आते हैं। क्या किस्मत है इस उम्मत की कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम का हुजूर की तरफ आना और इनके इल्म के लिए वही लाना। तो वही लेकर आए, बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, शहीद अल्लाहु अन्नहु ला इलाहा इल्ला हुवा वल मलाइकतु औलुल इल्म क़ाइमन बिल क़िस्त ला इलाहा इल्ला हुवल अज़ीज़ुल हकीम। कि अल्लाह गवाही दे रहे हैं किस बात की, कि अल्लाह के अलावा कोई इबादत के लायक नहीं, और सारे फरिश्ते इस बात की गवाही देते हैं और अहले इल्म गवाही देते हैं कि अल्लाह के अलावा कोई इबादत को क़ाइमन बिल क़िस्त वादल के साथ, इंसाफ के साथ अपने अमर को लेकर चल रहा है। और फिर ला इलाहा इल्लल्लाह अज़ीज़ुल हकीम, अल्लाह के अलावा कोई इबादत के लायक नहीं, वो गालिब है और अपने सारे कामों में हिकमत वाला है। क्योंकि उनके पास आसमानी किताब का इल्म था, वो तो इस तहकीक के लिए कि वाकई ये नबी हैं वही, आज फौरन खड़े हो गए और हुज़ूर के हाथों को चूमा और फौरन अपने मज़हब को छोड़कर इस्लाम में दाखिल हो गए और अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह इस बात की गवाही दी और सहाबी बन गए। तो अल्लाह ताला ने अंबिया को इंसानों तक अल्लाह का पैगाम पहुंचाने के लिए
एक इज्जत वाला आसान और कामयाबी वाला रास्ता बताने के लिए कि इंसानियत सारी मखलूक को छोड़कर अल्लाह के सामने झुके, अल्लाह की मानने वाली, अल्लाह की ज़ात का इसमें यकीन हो, इसलिए इस कलमे को कलमा ईमान अल्लाह पर यकीन रखना, कलमा मारिफत अल्लाह की मारिफत सिफात और ज़ात को पहचानना, और कलमा इखलास कि हर अमल अल्लाह की बुनियाद पर हो। कुल इन सलाती व नुसुकी व महया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। हुक्म है हुजूर, आप कह दीजिए कि मेरी नमाज, मेरे आमाल, मेरी कुर्बानियाँ, हत्ता कि ज़िंदगी और मौत, वो भी किसके लिए है? अल्लाह के लिए है। निस्बत से चीज़ की कीमत बदल जाती है। एक ईंट रोड पर लगी हुई है, सब चलते हैं, गधा भी चल रहा है, घोड़ा भी चल रहा है, इंसान भी चल रहे हैं, गाड़ी भी चल रही है। उसी ईंट को घर में लगा दिया जाता है तो ये जानवर नहीं आ सकते, गंदगी नहीं फैला सकते। उसी ईंट को बैतुल्ला और मस्जिद में लगा दिया जाता है, बगैर वजू और जूतों के समेत वहाँ नहीं आ सकते। तो निस्बत से चीज़ की कीमत बदल जाती है। तो निस्बत हर अमल में अल्लाह की निस्बत, इसलिए कहते हैं कि इंसान के आमाल सबसे ज़्यादा कायनात में कमाई करने वाला इंसान है। और ये थोड़ी सी ज़िंदगी जो दी है कि इसके आमाल वो इतने अहम आमाल हैं, अगर ईमान के साथ अल्लाह के लिए हर वक्त इससे जो आमाल सादिर हो रहे हैं, इसका एक एक अमल सातों ज़मीन और आसमान से ज़्यादा कीमती है। तो सबसे ज़्यादा कमाई ये मुसलमान ईमान की हालत में जो आमाल करता है, सबसे ज़्यादा, इससे ज़्यादा कोई कमाई करने वाला नहीं है। मन अमिल सालिहन मिन ज़करिन अव उन्सा व हुवा मुमिनुन। ईमान की हालत में मर्द हो या औरत हो, नेकी करे, अल्लाह का हुक्म बजा लाए, तो अल्लाह का वादा है दुनिया और आखरत बनाएंगे। कहते इंसान जब ईमान और आमाल पर आता है, अल्लाह उसकी आखरत बनाते हैं, वो अपनी आखरत का सरमाया जमा कर रहा है, उसके लिए जन्नत बन रही है और उसको मुतय्यन किया जा रहा है, उसमें नेमतों का इजाफा किया जा रहा है, असल ठिकाना वो है। और जिसकी जन्नत बनती है, अल्लाह उसकी दुनिया को भी जन्नत के नमूने का अमन वाला, आफियत वाला बना देते हैं। बनना ये नहीं कि दुनिया की जेब व जीनत और असबाब इसमें जमा हो जाए, नहीं, इत्मीनान, अमन, आफियत, मोहब्बत। तो इंसान के आमाल के जरिए उसकी आखरत बनती है और आखरत के नतीजे में अल्लाह उसकी दुनिया को भी बना देते हैं। और अगर खुदा ना खास्ता ये इंसान अपनी ज़िंदगी के सरमाए को और इसकी कीमती होने को और सांसों की कीमत को नहीं समझता, ख्वाहिशात और नाफरमानी पर लगता है, तो इसकी आखरत बिगड़ती है। और अगर जब आखरत बिगड़ती है तो अल्लाह इसकी दुनिया भी बिगाड़ देते हैं। नक्शे जाहे जितने भी हों और हर वक्त ये आमाल कर रहा है, अब ये इतने मजमे का इस मैदान में ऐसे जमा होना, बैठना, इनका आना, इस पर अल्लाह क्या देंगे? आते हुए यहाँ भी आकर कितना उबार पड़ा, जी हाँ, और फिर कितने कदम चले और कैसे इनके पैसे खर्च किए और कैसे मशक्क़तें आईं, खाना पीना आगे पीछे हुआ, और सारी चीज़ों को छोड़कर ये यहाँ जमा हुए। तो अल्लाह फरमाते हैं मेरे लिए जमा होने के वालों के, मेरी निस्बत पर जमा होने वालों के लिए मेरी मोहब्बत वाजिब हो गई, मेरे लिए आपस में बैठने वालों के लिए मेरी मोहब्बत वाजिब हो गई, मेरे लिए मेरी निस्बत पर एक दूसरे से मुलाकात करने वालों के लिए मेरी मोहब्बत वाजिब हो गई। और अर्श के नीचे जबकि सारे इंसान और काफिर तो सब इंसान, अल्लाह का जलाल और महशर का मैदान, जी हाँ, वतरन्ना स सुकारा वमा हम भी सुकारा वलाकिन आदाब अल्लाह शदीद। हमल वालों औरतों के हमल गिर जाएंगे डर की वजह से, और लोगों के होश उड़ जाएंगे जैसे नशे में होते हैं, लेकिन ये अल्लाह का गुस्सा और अजाब उसकी सख्ती की वजह से। फरमाया कुछ लोग ऐसे होंगे जिनको अल्लाह अपने अर्श के साए के नीचे जगह देंगे, और उनमें से वो दो मुसलमान भी होंगे जिनका मिलना और जुदा होना अल्लाह के लिए हो। जी हाँ, इज्तमा लिल्लाह, अल्लाह के लिए जमा होते हों और अल्लाह के लिए जुदा होते हों। तो हमारा ये सब का जमा होना ये अल्लाह के लिए, अल्लाह की निस्बत पर अमल।
अब यहाँ नमाज अदा की इतने बड़े मजमे ने, फिर अल्लाह के रास्ते की नमाज, और नमाज अदा करके फिर ये बैठ गए। इनका बैठना, इनका देखना, इनका सुनना, बोलने वाले का बोलना, और फिर अगर कोई मशक्क़त आए तो ये सब नेकियाँ हैं जो अल्लाह इसके लिए लिखते हैं, और इसका अजर अल्लाह अपनी रज़ा की सूरत में आखरत में अता फरमाएंगे और जन्नत की सूरत में अता फरमाएंगे, और इसका असर दुनिया में आपस में उल्फतें, मोहब्बतें, और आपस में जो है ईसार और हमदर्दी के जज्बात और अल्लाह अखलाक अता फरमाएंगे। ये कोई मामूली नहीं है अल्लाह की निस्बत पर जमा होना। इंसान ये अमल की मशीन है, हर वक्त इससे अमल जाहिर होगा, देख रहा है। अगर बेमकसद गफलत का देखना देख रहा है, इस पर ये रोएगा। अगर ईमान की बुनियाद पर अल्लाह का अमर समझकर देख रहा है, अल्लाह इसको अपना दीदार अता फरमाएंगे। अल्फाज बोल रहा है, बोलना फजूल बेमकसद अगर गुनाह में है तो अल्लाह की पना, लेकिन अल्लाह के अमर की वजह से बोल रहा है तो इसका बोलना, इस पर अल्लाह वो अजर अता फरमाएंगे कि ज़मीन और आसमान के ख़जाने उसके पासंग में भी नहीं आ सकते। ये ईमान वाले का एक दफ़ा सुबहान अल्लाह कहना, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ये दाऊद और आले दाऊद, उनकी बादशाहत और ममलिकत, उसमें सुलेमान अलैहिस्सलाम की बादशाहत, हवाओं पर, परिंदों पर, जिन्नात पर, ये सब पर हुकूमत, इससे कहीं ज़्यादा बेहतर है मुसलमान ईमान वाले का सुबहान अल्लाह कहना। तो इंसान ये आमाल की मशीन, और ये ऐसा सरमाया हर वक्त सादिर होता है, और ये ऐसा सरमाया है कि ये हर वक्त इंसान को आखरत में भी नफ़ा देगा और दुनिया में भी नफ़ा देगा। ऐसा सरमाया जिस पर कोई कस्टम नहीं, किसी बॉर्डर पर कोई इन आमाल को रोक नहीं सकता। इंसान अपने ईमान, जितना ऊंचा ईमान होगा अल्लाह की मदद उसके बकदर होगी, और इसकी नमाजें, इसका जिक्र हर वक्त अमल में। लेकिन नाशुक्री पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया, क्या आपने नहीं देखा, अल्लाह मिसाल बयान कर रहे हैं एक ऐसे शहर की जो बड़ा अमन वाला था, इत्मीनान वाला था, और अल्लाह ताला बावजूद वहाँ कुछ भी नहीं होता, चारों तरफ से खुला डुला रिस्क उनके पास आ रहा था। फिर अल्लाह ने उन पर और एहसान किया तो उन्होंने अल्लाह की नेमतों की नाशुक्री की। अल्लाह ने सारी नेमतें छीन कर भूख और जो है भूख का लिबास उन पर जो है उनको उड़ा दिया, और भूख उन पर गालिब कर दिया जी, और खौफ अल्लाह ने उन पर भेज दिया। और ये मक्का मुकर्रमा के बारे में कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो सारे इंसानों के लिए अल्लाह का दीन लेकर आए, जब मक्के वालों ने नाकदरी की तो अल्लाह फरमा रहे हैं कैसे इस नाकदरी पर नेमतें छीन गई। तो भाई इसलिए हजरत अंबिया किराम इंसानों और अपनी कौमों के हमदर्द, और इंसानों को इस कलमा की दावत देकर अल्लाह के दीन की तरफ बुलाने वाले, दीन जिंदगी गुजारने का वो इज्जत वाला और वो बाबरकत तरीक़ा और वो आसान और इंसान की फितरत के मुताबिक तरीक़ा है कि दीन पर चलकर अल्लाह दुनिया भी बनाते हैं और आखरत भी। इसीलिए अल्लाह ने पिछली कौमों के वाक़यात बयान करके फरमाया, वलो अन्ना अहलल कुरा आमनु वत्तकु लफतहना अलैहिम बरकातिन मिनस समाई वल अर्द वलाकिन कज़्ज़बू फअख़ज़नाहुम बिमा कानू यक्सिबून। अगर ये आबादियों में रहने वाले शहर के हों, देहातों के हों, घरों में रहने वाले अल्लाह की ज़ात पर ईमान ले आते, ये ईमान कितनी बड़ी दौलत है, कितना बड़ा इल्म है, कितना बड़ा यकीन है ये ईमान, कि ईमान के ज़र्रे की बुनियाद पर अल्लाह ताला इसको जन्नत, दुनिया से कई गुना बड़ी जन्नत अता फरमाएंगे। एक हदीस में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुख्तलिफ़ अल्फाज हैं क्योंकि मुख्तलिफ़ हालात, अरब इंसान या करोड़ों इंसान होंगे जो आखिर में जहन्नम से निकलेंगे। एक के बारे में फरमाया कि अल्लाह ताला जहन्नम से, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि मैं जो सबसे आखिर में जहन्नम से निकलेगा और सबसे आखिर में जन्नत में दाखिल होगा मैं वो जानता हूँ, उनमें से एक शख्स वो होगा कि अल्लाह ताला उसके ईमान की वजह से जहन्नम से बाहर निकालेंगे, तो कहेगा अल्हम्दुलिल्लाह, तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं, ए जहन्नम तुझसे अल्लाह ने मुझे पनाह अता फरमाई और छुटकारा नसीब फरमाया और मैं निकल आया। और वो समझेगा कि कायनात का सबसे खुशकिस्मत इंसान मैं हूँ, लेकिन उसका चेहरा आग की तरफ होगा, वो आग की तपिश को महसूस करेगा जहन्नम से बाहर, और उसमें उसको तकलीफ़ होगी, तो अल्लाह से दुआ करेगा, ए अल्लाह
इस चेहरे को मेरे जहन्नम से फेर दे, ताकि ये देखकर और इसकी जो है इसकी जो गर्मी से मुझे तकलीफ हो रही, अल्लाह उसका चेहरा फेर देंगे। तो चेहरा जो फेरेगा जन्नत की तरफ। एक और रिवायत में आता है, उसके लिए एक दरख्त सामने लाया जाएगा और वो दरख्त को देखेगा तो कहा तमन्ना करेगा, काश मैं इसकी साय में चला जाऊँ। तो अल्लाह से दुआ करेगा, ए अल्लाह आपने जहन्नम से तो निकाल दिया, इसके अजाब से मुझे निजात दी, बहुत बड़ा एहसान किया, मुझे इस दरख्त तक पहुँचा दीजिए। अल्लाह पूछेंगे, इसके बाद तो तुम कोई मांगोगे, कुछ मांगोगे नहीं, जहन्नम से मैंने निकाला है अपने फजल से, इसके बाद तो कुछ नहीं मांगोगे। वो अहद पैमान करेगा और कहेगा कि मैं नहीं सवाल करूँगा इसके बाद। अल्लाह ताला उस दरख्त के साए के नीचे पहुँचा देंगे। अब जब साए उस दरख्त के साए में आएगा और वहाँ एक चश्मा होगा, उससे पानी पिएगा और पानी पीकर उसको मज़ा आएगा, तो उसको एहसास होगा कि मैंने तो अल्लाह से वादा किया है कि मैं कुछ नहीं मांगूंगा। काफ़ी अरसा वो खामोश रहेगा, लेकिन खामोश रहने के बाद उसको उससे आगे उससे भी एक खूबसूरत दरख्त नज़र आएगा और वो उस दरख्त को देखकर, फिर अल्लाह को पता है कि मेरे बंदे ने मुझसे मांगना है, जिस चीज़ से इसको सब्र नहीं है कैसे नहीं मांगेगा, हालांकि मुझसे वादा किया है, अल्लाह को पता है। उस दरख्त को देखकर बहुत अरसे के बाद, क्योंकि वादा किया था नहीं मांगूंगा, फिर ये मांगेगा। अल्लाह ताला ने फरमाएंगे, तुमने कहा नहीं था मैं नहीं मांगूँ, ए अल्लाह बस ये एक तमन्ना और है, इसको पूरा कर दें। तो फिर अल्लाह अपने फजल से कहेंगे, तुम कितने वादों को भूल जाने वाले हो, अभी वादा किया था भूल गए, अब मांग रहे, चलो मैं तुम्हारे उज़र को कबूल करता हूँ कि तुमने वादा खिलाफ़ी की उस दरख्त के नीचे। अब उस दरख्त के साया, उसका हुस्न खूबसूरती, उसके नीचे का पानी पहले से भी अच्छा होगा, वहाँ पहुँच कर अल्लाह का शुक्र अदा करेगा और बहुत अरसे खामोश रहेगा। और ये सारा निज़ाम अल्लाह की तरफ से चल रहा है और अल्लाह कर रहे हैं इसके ईमान की वजह से। हदीस में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे कि अल्लाह उसके सामने एक तीसरा दरख्त जाहिर करेंगे जो जन्नत के करीब होगा और पिछले दरख्तों से और ज़्यादा खूबसूरत होगा। वो क्या हुस्न होगा हम उसका तस्वीर भी नहीं कर सकते। उसके पास जब पहुँचेगा तो और ज़्यादा राहत होगी, उसका पानी पिएगा और ज़्यादा उसको मज़ा आएगा और उसको याद होगा कि अल्लाह ने मुझसे बहुत अहद पैमान लिया था। वो खामोश रहेगा, अल्लाह जानते हैं कि ये बंदा बेसब्रा है और इस चीज़ से इसको सब्र नहीं है, ज़रूर मांगेगा। तो कुछ जब अच्छा जन्नत सामने आ जाएगी तीसरे दरख्त के बाद, अल्लाह फरमाएंगे, हाँ फिर अल्लाह से मांगेगा, ए अल्लाह आपने इतना एहसान किया, बस जन्नत के सामने मुझे कर दे, जन्नत की तरफ मुझे आगे कर दे। अल्लाह फरमाएंगे, अपने वादों को भूल गया, अभी तो वादा किया था कि मैं कुछ नहीं मांगूंगा, फिर मांगते हो। तो अल्लाह उसके जन्नत के करीब कर देंगे। अब जन्नत के मनाजिर को देख कर वो और बेचैन हो जाएगा और जन्नत की नेमतें, जन्नत वालों के मज़े, फिर कहेगा, ए अल्लाह मुझे जन्नत में दाखिल कर दे। अल्लाह फिर फरमाएंगे, तुमने अहद पैमान किया था फिर तुम भूल गए, कितना जल्दी तुम अपने अहद पैमान को भूल जाते हो। तो जब वो जन्नत को देखेगा, अल्लाह फरमाएंगे, बहुत सारी रिवायतें हैं और हर शख्स के लिए अलग अलग हालात हैं। एक में ये भी है कि जो है तुमने जन्नत को देखा, तुम दुनिया के बादशाहों में से किसी एक बादशाह के मुल्क की तरह तुम मुझसे मांगो, तो वो तमन्ना करेगा और अपने इल्म के मुताबिक अल्लाह से मांगेगा। जब मांगेगा, अल्लाह फरमाएंगे कि वो एक बादशाह की हुकूमत तो क्या, मैं 5 हुकूमतों के बराबर तुम्हें जन्नत की जगह देता हूँ। और फिर जब वो दी जाएगी, अल्लाह फरमाते हैं वो, और एक रिवायत में उसके 10 गुना, और एक रिवायत में दुनिया और दुनिया से 10 गुना बड़ी जन्नत देता हूँ इस ईमान के बदले में जो तुम्हारे दिल में था, जिसको तुम लेकर आए हो। तो ये ईमान इतनी कीमती दौलत है। एक रिवायत में आता है, जब जन्नत के में दाखिल किए जाने लगेगा तो अल्लाह फरमाएंगे, मैं 10 गुना बड़ी जन्नत दे रहा हूँ, और उसके ख्याल में डाला जाएगा जन्नत खचाखच भरी हुई है, वहाँ तो बहुत ज़्यादा रश है, वहाँ तो पाँव रखने की जगह नहीं। अल्लाह फरमाएंगे 10 गुना, तो क्या कहेगा, ए अल्लाह आप रब्बुल आलमीन होते हुए और इलाह होते हुए मुझसे मजाक कर रहे हैं कि जन्नत में पाँव रखने की जगह नहीं, और आप मुझसे जहाँ मुझे 10 गुना बड़ी जन्नत, आप तो रब्बिल आलमीन है। का इस पर अल्लाह के मुनासिब जो हंसना है वो अल्लाह मुस्कुराएंगे और हंसेंगे, और इस पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी मुस्कुराए और जिन सहाबी ने बयान किया वो भी मुस्कुराए कि इस बंदे की इस ऐसे बात पर अल्लाह खुश होंगे और दुनिया से 10 गुना बड़ी जन्नत अता फरमा देंगे। ईमान वाले को जाया जाएगा अल्लाह के दरबार में, और ये भी जन्नत से निकाला जाए, जहन्नम से निकाला जाएगा। अल्लाह फरमाएंगे, मेरे इस बंदे के सामने इसके छोटे गुनाह पेश करो, फरिश्ते पेश करेंगे इसके छोटे गुनाहों को,
छोटे गुनाहों को देख कर अल्लाह पूछेंगे इसके में से किसी को झुटलाते हो, तो कहेगा नहीं, सच बोलेगा, ए अल्लाह ये तो मैंने गुनाह किए। अब फजूल देखना, फजूल जुबान से बात निकालना, अल्लाह की दी अमानत वक्त को फजूल गुजारना, कितने इसके फजूल हाथ चलाना, फजूल कहीं जाना, ये लायानी में लगना, ये भी कितने बड़े गुनाह हैं। तो वो सबको याद करेगा और दिल में सोचेगा अब आई मुसीबत, ये तो सारे गुनाह मैंने किए, छोटे छोटे गुनाह हैं। अब अल्लाह घबराएगा तो वो अपन मान लेगा कि मैंने किए हैं। ये सच बोलना उस वक्त, हदीस में आता है अल्लाह फरमाएंगे ए मेरे बंदे जा, अच्छा वो घबराएगा कि अभी तो ये छोटे गुनाह हैं, बड़े गुनाह तो अभी पीछे बाकी हैं, वो तो अल्लाह ने याद दिलाए नहीं, अभी छोटे गुनाहों की इसे पकड़ हो रही है। अल्लाह फरमाएंगे जाओ मैंने तुम्हारे छोटे गुनाहों को माफ़ किया और उन गुनाहों को नेकियाँ बनाकर तुम्हें तुम्हारा उसका सवाब तुम्हारे लिए लिख दिया। तो वो कहेगा ए अल्लाह, अब वो खुश होगा, ये अल्लाह कैसे मेहरबान है, कैसे करीम है कि मेरे ईमान की वजह से गुनाहों को भी नेकियों में बदलकर उसका अल्लाह अजर अता फरमा रहे हैं। तो अब कहेगा बड़े दल, ए अल्लाह मेरे तो बड़े गुनाह भी बाकी हैं, बहुत बड़े बड़े गुनाह हैं, कौन कौन से, अल्लाह मैंने कि अल्लाह फरमाएंगे जाओ तुम्हारे बड़े गुनाहों को भी नेकी बनाकर उसका अजर जन्नत की सूरत में मैंने तुमको अता कर दिया। तो वहाँ फरमाते हैं कि सच बोलने की ऐसे वो सच बोला तो अल्लाह ये उसको अता फरमाएंगे। बाद मुजरिम लोग ऐसे होंगे और शायद वो काफिर हैं, ईमान उनमें नहीं है, उनसे कहेंगे अल्लाह फरमाएंगे कि भाई देखो तुमने ये गुनाह किए, तो वो दाएं बाएं देखेगा, कोई गवाही देने वाला तो नहीं है जो उस वक्त गुनाह में था, वो देखा कोई भी नहीं है, वो झूठ बोलेगा और कहा कि मैंने ये गुनाह नहीं किए। अल्लाह फरमाता है यौम नख्तिमु अला अफवाहिहिम व तकल्लमुना अयदीहिम, उनकी ज़ुबानों पर हम ताले लगा देंगे, मोहर लगा देंगे और उनके आज़ा बोलेंगे ए अल्लाह इसने हमसे ये गुनाह किए हैं। इसलिए कुरान पाक में है या अय्युहल्लज़ीना आमनू तक़ुल्लाह व क़ूलू क़ौलन सदीदा, ए ईमान वालों अल्लाह से डरो और सच बोलो। ये सच ऐसी अच्छी सिफत है कि सच बोलने वाले अगरचे गुनाहगार होंगे अल्लाह के सामने सच बोलेंगे, इस पर अल्लाह ताला उनके सच बोलने पर उनके गुनाहों को बख्श देंगे और उसको नेकी की सूरत में अता जहाँ सवाब अता फरमाएंगे। और झूठ बोलने वालों को, जो झूठ का आदी है वो अल्लाह के सामने भी झूठ बोलेगा, कहेगा हमने तो नहीं ये गुनाह किए, काफिर कहेंगे हमारे पास तो कोई डराने वाला नहीं आया। तो अल्लाह फरमाएंगे जाओ इनको मुँह के बल घसीट कर जहन्नम में डाल दिया जाए, अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए। तो इसलिए भाई अल्लाह ताला ने हमें हज़रात अंबिया किराम को जो भेजा है एक तरीक़े ज़िंदगी दीन देकर भेजा है, और दीन ये अल्लाह के अहकाम का नाम है। हर वक्त इंसान ये आमाल नेक आमाल हैं तो ये दुनिया में इससे अल्लाह आखरत बनाते हैं और अल्लाह दुनिया भी बनाते हैं। खुदा ना खास्ता अगर नाफरमानी वाले आमाल हैं तो अल्लाह ताला फिर अगर माफ़ ना करें तो दुनिया भी आखरत भी बिगड़ती है और दुनिया भी बिगड़ती है। हदीस पाक में आता है कि इंसान की नीयत और इरादा मन हम्मा बिहसनतिन, एक इंसान दिल में ख्याल आया नेकी का और उसने उस ख्याल को जमाया कि मैंने ये नेकी करनी है और अभी नेकी की नहीं, तो उसी वक्त उसके लिए एक नेकी लिख दी जाती है, एक नेकी लिख दी जाती है कि मेरे बंदे ने नेकी का इरादा किया, जो ख्याल इसमें जमा अभी की नहीं है, तो एक नेकी लिख दी जाए। और जब वो उस नेकी को कर लेगा तो अल्लाह फरमाते हैं मेरी देन ये है कि इस बंदे को एक नेकी के बदले में कम से कम 10 नेकियों के बराबर अजाता फरमाऊंगा। जहां हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लैलतुल मेराज में अल्लाह के दरबार में हाजिरी हुई, मूसा अलैहि सलाम और अंबिया से मुलाकात करके अल्लाह के दरबार में पहुंचे, अल्लाह ने इस उम्मत के लिए क्या अता किया, 50 नमाजें। क्योंकि इंसान को तो दुनिया में भेजने का मकसद ही इबादत है, और इबादत के हर आन हर घड़ी वो अल्लाह जो खालिक है, मालिक है, रज़ाक है, हिफाजत करने वाला है, नेमतें देने वाला है, सब कुछ उसी का है, उसी ने सारी कायनात को मुसख़्खर किया, उसका क्या हुक्म है और उसको नबी के तरीक़े पर मानना, ये हर वक्त इबादत। तो 50 नमाजों का हुक्म दिया, अब 50 नमाजें उम्मत पढ़े तो बताएं बाकी किन चीज़ों का वक्त मिलेगा। और जहां अल्लाह ने अपनी इबादत का हुक्म दिया तो फौरन यही ख्याल कि अल्लाह की मानना ज़रूरी, जब हम उसकी इबादत में लगेंगे तो रिज़्क का मसला क्या होगा। तो अल्लाह फरमाते माँ उरीदो मिन रिज़्क व माँ उरीदो अन युतइमून,
ان اللہ هو الرزاق ذو القوۃ المتین, یہ تو اللہ کی عبادت میں لگیں گے. اور رزق دینے والی ذات کون سی ہے؟ اللہ کی ہے. تو 50 نمازیں ملیں, اور موسیٰ علیہ السلام کے ملاقات پر کہا کم کرواؤ, 9 دفعہ واپس حضور صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے دربار میں حاضر ہوئے. ہر دفعہ اللہ نے 50 نمازیں کم کی, اور 9 کے بعد 5 نمازیں رہ گئیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا اور کم کروا لو, میں نے امت کو آزمایا ہوا ہے, یہ 5 بھی نہ ادا کر سکے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے شرم آتی ہے کہ 5 سے کم کرواؤں, 24 گھنٹے میں میری امت 5 تو نمازیں ادا کرے گی. اللہ کے رسول نے 5 نمازوں کو قبول کیا, اور تو اللہ کی طرف سے اعلان ہوا اے میرے نبی, آپ کی یہ امت 5 نمازیں پڑھیں گی اور ثواب میں 50 نمازوں کا عطا کروں گا. اور اسی کے ساتھ یہ ہے کہ جو ان میں سے نیکی کا ارادہ کر لے گا کہ میں نے کرنی ہے, تو اس ارادے پر اللہ, اس نیت پر اللہ ایک نیکی عطا فرمائیں گے. اور جو اگر اس کو عمل میں لے آئے گا تو کم از کم اللہ کی طرف سے 10 نیکیوں کے بقدر اس کو اجر ملے گا. اور ایک روایت میں من ہم بسیئت, برائی کا ارادہ کیا لیکن روک لیا, برائی کا ارادہ کیا اور برائی کر لی, تو اللہ فرماتے ہیں کہ اس کو ایک ہی برائی لکھا جائے گا. اور دوسری روایت میں آتا ہے برائی کا ارادہ کیا لیکن بعد میں ایمان کے جذبے سے خیال آیا کہ اللہ کی نافرمانی تو بڑی نقصان دینے والی چیز ہے, اس لیے میں اس گناہ سے بچتا ہوں, تو اللہ کے در سے اگر اس کو چھوڑ دیا تو اس پر بھی اللہ ایک نیکی لکھ دیں گے. اس لیے بھائی اللہ نے یہ زندگی جو دی ہے آخرت کا سرمایہ بنانے کے لیے, اور یہ دین جو دیا ہے اس پر وعدہ ہے کہ اگر بستیے والے ایمان والے ہوتے اور تقوی والی زندگی اختیار کرتے کہ اللہ کیا چاہتے ہیں, اللہ کے احکام کو نبیوں کے طریقے پر بجا لانا جیسے اللہ چاہتے ہیں, اور اپنی زندگیوں کو گناہوں سے بچانا تقوی اختیار کر لیتے, تو ہم زمین اور آسمان کی برکتوں کے دروازے ان کے لیے کھول دیتے. اس لیے حضرات انبیاء کرام کی محنت, جب نبی محنت فرماتے تھے انسانوں کی زندگی بنانے کے لیے, اللہ نے حضرات انبیاء کرام کی دعوت والی محنت اور تبلیغ والی محنت اسی کو ذریعہ بنایا, اور اسی پر اللہ تعالیٰ ہدایت کو زندہ فرماتے تھے, لوگ ہدایت پر آتے اور اس پر فیصلے ہوتے تھے باطل والوں کے مٹنے کے. اس لیے حضرات انبیاء کرام قوموں کے پاس آ کر نوح علیہ السلام نے 950 سال دعوت دی, ان کی عمر 1200 سال, 950 سال تو یہ قوم کے طوفان میں غرق ہونے سے یہ پہلے کے ہیں, اور ان کی عمر 1200 سال تھی. اسی طرح تمام انبیاء کرام آئے, اور نبیوں نے اپنی امتوں کو ان کی محنت کے ذریعے ایمان آیا اور اپنی امتوں کو اللہ کی طرف بلایا, اللہ کا دین سکھلایا اور اس پر چلایا, اور دین والوں پر فیصلے ہوئے اور اللہ نے باطل کو ختم کیا. قوم نوح جو 950 سال تک نوح علیہ السلام کی تکذیب کر رہی ہیں, مذاق اڑا رہی ہیں, اللہ نے روئے زمین کو پاک کر دیا. قوم عاد آئی اس کے بعد, کہ جس کا ذکر اللہ فرماتے ہیں التی لم یخلق مثلھا فی البلاد, ایسی طاقت اور قوم اللہ فرماتے ہیں کہ پہلے اور بعد میں ان کی طرح روئے زمین پر بڑے جسم والا ہم نے پیدا نہیں کیا. اب جو اللہ نے طاقت کی نعمت دی اسی کے مطابق وہ پہاڑوں کو تراشتے تھے, اسی کے مطابق اپنی حویلیاں بڑی بڑی بناتے تھے, اسی کے مطابق زندگیاں ان کی آتا ہے روایات میں 800-900 سال ہوتی تھی, دنیا کے نقشے بناتے. فرمایا اگر اپنے رب کو پہچان کر اللہ کے احکام پر چلتے تو اللہ پکڑ کے بجائے ان پر اپنی اور نعمتیں دنیا میں دے دیتے, ان کی زندگی کو امن والا بنا دیتے, اور جنت موت کے بعد آخرت میں اللہ ان کو جنت عطا فرماتے. لیکن یہ انسان ایسا ناشکرا ہے اور انسان ایسا بھول جانے والا ہے, انہوں نے ظلم برپا کیا اور زمین کو گناہوں سے بھر دیا اور زمین کی فضاؤں کو بدبودار کیا. اللہ نے پکڑا نہیں, ہود علیہ السلام کو بھیجا ان کی اصلاح کے لیے. ہود علیہ السلام نے آ کر سالوں ان کو دعوت دی, چند لوگ ایمان لائے, تو نبی کی دعوت پر ایمان وجود میں آیا, دین وجود میں آیا, کچھ لوگ اچھے بنے, ان کی زندگی اچھی تھی, ہود علیہ السلام ساتھ ہے, اور ان پر فیصلہ ہوا کہ اب دلیل پوری ہو گئی, حجت تام ہو گئی, اب باطل والوں کو زمین پر نہیں رہنے دینا. اللہ نے ہوا جیسی ایک نعمت کو, لطیف نعمت جو مخلوق کو بھیجا, 7 لیال و 8 ایام, 7 راتیں اور 8 دن مسلسل ہوا چلی. اب ہوا انسان کے لیے کتنی ضروری ہے کہ انسان سانس لیتا ہے, لیکن اسی ہوا کو اللہ نے ان کی ہلاکت کا ذریعہ بنایا. جب تیز چلی تو وہ اپنی بڑی بڑی حویلیوں میں, گھروں میں داخل ہو کر انہوں نے اپنے گیٹ اور دروازے بند کیے,
अल्लाह ने हवा को यह भंवर की या भूचाल की सूरत में गोलाई में उनके खिड़की दरवाजों को उखाड़ा और उनके जिस्मों को वहाँ से निकल तिनकों की तरह फिजाओं में उड़ाया। 7 रातें और 8 दिन वो फिजाओं में उड़ते रहे और पेशन जो है सरों के बल अल्लाह ने उनको पटक पटक कर मारा और इतनी तेज़ हवा थी कि उनके घरों को ऐसे उल्टाया कि उनकी छतें ज़मीन में और बुनियादें ऊपर आ गई उनकी। और ईमान वाले हूद अलैहिस्सलाम और ईमान वालों को उसी हवा में अल्लाह ने महफूज किया। यह अल्लाह का वादा दुनिया में भी ईमान वालों के साथ उनकी मदद का और उनकी ज़िंदगी के बनाने का और बात दावत पर और नबी की मेहनत पर फिर फैसले आते हैं। ये अल्लाह की सुन्नत है। सबसे आखिर में सारे नबियों के सरदार हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने सारे इंसानों के लिए रसूल और नबी बनाकर भेजा। आप एक पैगाम सारी इंसानियत के लेकर आए और आप पर नबूवत का दरवाज़ा बंद कर दिया गया। आपने फरमाया मैं खातमुन नबीयीन हूँ, मेरे बाद कोई नबी नहीं और तुम आखिरी उम्मत हो, तुम्हारे बाद कोई उम्मत नहीं। अब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में होना ये सब बहुत बड़ी फजीलत और बहुत बड़ी सआदत की बात है। और दूसरा ये कि पहली कौमों के हालात, बुरे लोग, उनके बुरे नतीजे ये इस कुरान में इस उम्मत के सामने बयान किए गए। लेकिन ये उम्मत अल्लाह को ऐसी महबूब है कि इसके जो बुरे आमाल होंगे कोई उम्मत ऐसी नहीं कि इसके आमाल को किसी के सामने बयान किया जाए। अल्लाह ने इस उम्मत के साथ पर्दापोशी वाला मामला फरमाया, फरमाया जैसे मैं खातमुन नबीयीन हूँ तुम आखिरी उम्मत हो, तुम्हारे बाद कोई उम्मत नहीं। और फरमाया अना हज़्ज़ुकुम मिनन नबीयीन, ऐ मेरी उम्मत अपने नसीबे पर फख्र करो और जो सआदत अल्लाह ने दी इस पर नाज करो कि तुम्हारे नसीबे में नबियों का सरदार हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे नसीबे में आया। क्योंकि अल्लाह के यहाँ जो निस्बत चलती है नबियों की, क़यामत में जो लोगों को कौमों को पुकारा जाएगा नबियों के साथ, हर ईमान वाले अपने नबी के साथ होंगे कि हम नूह अलैहिस्सलाम की कौम हैं, हम इब्राहिम अलैहिस्सलाम की कौम हैं, हम मूसा अलैहिस्सलाम के मानने वाले हैं, हम ईसा अलैहिस्सलाम के मानने वाले हैं। और ये उम्मत क़यामत में कहेगी कि हम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मत हैं। इस उम्मत की शान ही अलग होगी। फरमाए कि तुम्हारा नसीबा मैं हूँ, ये तुम्हारे लिए फ़ख्र की बात है। और फिर इस उम्मत की फजीलत भी बयान की और मेरा नसीबा ये ऐसी बेहतरीन और पसंदीदा उम्मत अल्लाह ने मेरे लिए लिखी है, ये मेरा नसीबा है जिसको खैर उम्मत करार दिया। क्योंकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी, आपके बाद कोई नबी नहीं आएगा। आप पर जो दीन उतरा है, अब सारे इंसानों की कामयाबी इसी में, बाकी इस सारी शरीयतें मनसूख हो गई। कुल उम्मती यदखुलुल जन्ना इल्ला मन अबा, قيل ومن أبى يا رسول الله قال من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى। कि मेरी सारी उम्मत जन्नत में दाखिल होगी मगर जो नाफरमानी और इनकार करने वाला होगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साहब ने अर्ज़ किया या रसूल अल्लाह, ये इनकार करने वाला कौन है? कहा जिसने मेरी इताअत की, ईमान लाया, मेरे लाए हुए दीन पर चला, मेरे तरीक़े पर चला, वो जन्नत में दाखिल होगा और जो नाफरमानी करेगा वो इनकार वाला है। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो अरसा दिया गया 23 साल का मेहनत का, इसलिए फरमाते हैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेअसत दोहरी बेअसत है। आप अपनी उम्मत के लिए ये मुबारक दीन भी लेकर आए और आप अपनी उम्मत के लिए मुबारक दीन की मेहनत भी लेकर आए। और कितना ऊँचा मेयार कि ईमान हो तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा जैसा, उनकी अखलाक हों तो सहाबा और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे, इनकी इबादत हों तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा जैसी, इनकी तलावत हो तो हुजूर और सहाबा जैसी, हत्ता कि इनकी इबादत वो भी और हर अमल इनका ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे। قل ان كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله। ए प्यारे नबी आप बता दीजिए अगर ए ईमान वालों जो अल्लाह पर ईमान रखते हो तुम अल्लाह से मोहब्बत करते हो तो अल्लाह से मोहब्बत की अलामत ये है कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा कर लो, अल्लाह तुम्हें अपना महबूब बना लेगा। कितनी बड़ी बात है, अल्लाह की मोहब्बत ये कोई मामूली चीज़ नहीं। एक हदीस में आता है कि जब अल्लाह किसी इंसान ईमान वाले के ईमान और अमल से उससे मोहब्बत फरमाते हैं तो आसमानों से उसके लिए मोहब्बत उतरती है। सबसे पहले अल्लाह ताला जिब्राइल अलैहिस्सलाम को बुलाते हैं, साफ हदीस में, और जिब्राइल अलैहिस्सलाम को ये कहते हैं ए जिब्राइल मेरा ये फलां बंदा जो ज़मीन पर चल रहा है इसको मैंने अपना महबूब बना लिया,
तो तुम भी इससे मोहब्बत करो। और जिब्राइल अलैहिस्सलाम उसका अपना महबूब बना लेते। और फिर सार हुक्म होता है कि सातवें आसमान पर ऐलान करो। ये दुनिया की तो कुल आबादी 7 अरब की है, फिर भी ये दुनिया कितनी जंगलात भी हैं, पहाड़ भी हैं, 70% समंदरी पानी भी है और इसमें सहारा भी है, लेकिन और सातों आसमान वो फरिश्तों से भरे हुए, और सातवां आसमान कितना बड़ा, और उसमें हमलतुल अर्श भी, कि सातवें आसमान वाले फरिश्तों में अल्लाह की तरफ से ऐलान, जिब्राइल अलैहिस्सलाम ऐलान कर रहे हैं कि अल्लाह अपने फला बंदे से मोहब्बत करता है, ए सब फरिश्तों तुम भी उससे मोहब्बत करो, तो सब फरिश्ते उस इंसान से मोहब्बत करते हैं। और फिर सातवें आसमान से उसके लिए मोहब्बत का ऐलान, छठे आसमान पर और सातों आसमान पर होते हुए सबसे आखिर में आसमान दुनिया पर ऐलान किया जाता है, सारे फरिश्ते उससे मोहब्बत करते हैं और फिर दुनिया में भी उसके लिए मोहब्बत डाल दी जाती है और अल्लाह उसको मर्जा खलाइक बना लेते हैं, हत्ता कि ये जानवर और सब चीज़ें मोहब्बत करती हैं। आता जब एक इंसान कब्र पर ज़मीन पर चलता है और फिर कब्र में रखा जाता है, तो ये ज़मीन कहती है कि सबसे ज़्यादा महबूब तुम मुझे थे, आज मेरे हवाले किए गए हो तो मेरा मामला भी देखोगे, और वो कब्र उसके लिए वसी हो जाती है। तो इसलिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मुबारक दीन लेकर आए, उसमें अल्लाह के अहकाम और अहकाम में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े पर, इसलिए फरमाया कि तुम्हारा नसीबा मैं हूँ अंबिया और रसूलों में से, और तुम मेरा नसीबा हो उम्मत में से, जो खैर उम्मत अल्लाह की चुनी हुई उम्मत है वो अल्लाह ने मुझे अता फरमाई कि तुम बेहतरीन उम्मत हो, सारे इंसानों के नफा रसानी के लिए निकाले गए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख़त्म नबूवत की वजह से वो मेहनत नबियों वाली जिससे इंसानियत सुधरती थी और इंसानों के लिए ज़िंदगी गुजारने का सबसे आसान और इज़्ज़त वाला तरीक़ा दीन और आसान तरीक़ा इंसानों की ज़िंदगी में आता था और उनके लिए दुनिया आखिरत के फ़ैसले होते थे, वह मेहनत अल्लाह ने ख़त्म नबूवत की वजह से इस उम्मत को अता फरमाई। इसलिए फरमाया तुम बेहतरीन उम्मत हो, तुम सारे इंसानों के नफा रसानी के लिए निकाले गए हो, और वह नफा रसानी का काम क्या है, तअमुरूना बिलमारूफ वतनहौना अनिल मुनकर, नेकी का तुम हुक्म करोगे, बुराई से रोकोगे और अल्लाह की ज़ात पर ईमान वाले होगे। तो अल्लाह ने यह भी बयान फरमा दिया, इसलिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को पहले दिन से इस मेहनत में साथ लिया, ये ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, जिसे अल्लाह की ज़ात पर ईमान, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत पर ईमान, फिर आप पे खात्मुन नबीयीन होने का अकीदा और यकीन और इस पर ईमान और ख़त्म नबूवत की वजह से अब ये फरीदा हर कलमा गो के ज़िम्मे है, इस मेहनत का एहसास और उस पर अपनी ज़िंदगी को तरतीब देना। इसलिए अल्लाह फरमाते हैं कुल हादी सबीली अदउ इलल्लाह अला बसीरतिन अना व मन तबानी व सुभान अल्लाह व मा अना मिनल मुशरिकीन, ए प्यारे नबी आप कह दीजिए ये है मेरा रास्ता, शारा आम जिस पर चलकर ज़िंदगी गुजारूंगा, रास्ता किसी मंजिल तक पहुंचने के लिए, और सबसे बड़ी मंजिल तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अल्लाह की रज़ा, अल्लाह की महबूबियत और फिर पूरी उम्मत को उस पर चलाना, का ये है मेरा रास्ता कि अल्लाह की तरफ मैं बुलाता हूँ समझ बूझ के साथ, ये मेरा रास्ता भी है। और जिसने मेरी इत्तिबा की कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह कह दिया, ये इतना ऊंचा, इतना बड़ा, इतना ताकतवर कलिमा और मुसलमान का इतना बड़ा इकरार और अल्लाह से एक सौदा है। अल्लाह फरमाते हैं कि जैसे नबी को चुना है ऐसे ही तुम्हारा रास्ता भी वही है जो नबी का था, कि जिसने मेरी इत्तिबा की उसका काम भी अल्लाह की तरफ बुलाना है। इसलिए फरमाते इस मेहनत से मकसूद कि उम्मत से सदियों से जो मेहनत छूटी हुई थी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाली की, जिसकी जिनकी मेहनत से सहाबा किराम का एक मजमुआ बना, अल्लाह ने अपनी रजा का परवाना उनके लिए उतारा और सहाबा किराम को जरिया बना, हुजूर अल्लाह ने चुना उनको अपने नबी की सोहबत के लिए और इस उम्मत में दीन के फैलाने की इब्तिदा के लिए, और उनके ज़रिए से अल्लाह ने पूरी कायनात में जो है वो दीन को फैलाया। तो अल्लाह ने ये मेहनत दी, 3 सदियों तक ये उम्मत ये मेहनत करती रही, और उसके बाद सदियों से पूरे आलम को सामने रखकर इस मेहनत को करना ये उम्मत से छूट गया था। अहले इल्म मशायख अल्लाह वाले अपने अपने इलाकों में अपने अपने महदूद दायरों में इस मेहनत को करते रहे, जिसकी बरकत से ये दीन किसी न किसी सूरत में हम तक पहुँचा है, लेकिन पूरे आलम को सामने रखकर सारे इंसानियत की हमदर्दी पूरी दुनिया को सामने रखकर ये अल्लाह ने हमें सोच और विचार और फिक्र और ये मेहनत हज़रत मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह के ज़रिए से अता फरमाई है।
कि हम तो सारे इंसानों के जिम्मेदार हैं, हम सारे इंसानों के खैर ख्वाह हैं। ए अल्लाह, तूने ये मेहनत अता फरमाई हमसे नहीं, ए अल्लाह इस कमजोरी को और हमारी कोताही को माफ़ फरमा दे। और इस बात का अज़म करना कि ए अल्लाह हम आइंदा इस मेहनत को अपनी ज़िंदगी का मकसद बनाकर करेंगे और ये हमारी ज़िंदगी का मकसद है, ये अज़म करना और सारी इंसानियत को सामने रख कर अपनी ज़िंदगी की तरतीब देना, ये इस उम्मत की इम्तियाजी चीज़। इसलिए हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर उम्मती को अपने साथ लिया, जो कलमा पढ़ता था वो फौरन इसकी दावत पर लगता था और दावत ही के ज़रिए से ईमान और यकीन, और फिर सारे सबसे अहम नमाज, जैसे अर्ज़ किया गया कि 50 नमाज़ें अल्लाह ने दी थी, 5 नमाज़ें रह गईं और 5 नमाज़ों पर ये कि 50 नमाज़ों का अजर अता फरमाऊँगा। अब ये नमाज कितना बड़ा अमल है। वस्तईनु बिस्सब्र वस्सला, अल्लाह की मदद चाहो दीन पर जमने के साथ, नागवारियों पर सब्र करने के साथ और नमाज के साथ। वअमुर अहलका बिस्सलात वस्तबिर अलैहा, ला नसअलुका रिज़्क़ा नहनु नरज़ुकुका वल आक़िबतु लित्तक़्वा, कि आप अपने घर वालों को नमाज का हुक्म करते रहिए और नमाज की अदायगी पर जमे रहिए, हम आपसे रोज़ी कमवाना नहीं चाहते, रिज़्क तो अल्लाह देंगे। यानी इस पर उलमा फरमाते हैं कि नमाज पर रिज़्क का वादा भी है और बेहतरीन अंजाम वो तक़्वे वालों के लिए है कि जिनकी ज़िंदगी पाकीज़ा अल्लाह के अहकाम से मामूर भरी हुई और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक उनके अहमान तक़्वा, उनके लिए बेहतरीन अंजाम है। तो अल्लाह ताला ने ये नमाज अता फरमाई, असर और ये फजर की नमाज ऐसी है कि इन नमाज़ों की गवाही आसमानों पर दी जाती है कि अल्लाह के फरिश्ते हैं जो इंसानों के आमाल को लिखते हैं और वो जो दो जमातों में हैं और उनकी फजर और असर इस वक्त उनकी खिदमतें बदलती हैं, उनकी बारियां बदलती हैं। नमाज के ऐन वक्त में फजर से लेकर आज असर तक जो आमाल लिखते रहे ये आसमानों पर जाते हैं, अल्लाह के दरबार में आमाल पेश करते हैं और आसमानों से उसी असर की नमाज के वक्त फजर तक दूसरे फरिश्ते आ जाते हैं। अब ये नमाज कितनी अहम है, अल्लाह पूछते हैं मेरे फरिश्तों मेरे बंदों को किस हाल में तुमने पाया, किस हाल में छोड़ा, तो फरिश्ते गवाही देते हैं, ए अल्लाह अतेना हूँ मोहम्मद सल्लून व तरकना हूँ मोहम्मद सल्लून, जब हम उनके पास आए थे तब भी नमाज पढ़ रहे थे और नमाज ही की हालत में हम उनको छोड़कर आए हैं। और ये नमाज इंसान को इन सलात तन्हा फाहशाए वल मुनकर, कि नमाज जो इंसान को सारी बेहयाई वाले कामों से और गुनाहों से रोकती है, इंसान की रूह को दिलो दिमाग को मुनव्वर मुतवर मुतमअत्तर और खुशबूदार बना देती है और सारे जिस्म की इस्लाह ही करती है नमाज। एक शख्स ईमान लाए, दीन में दाखिल हुए, उनकी कुछ पुरानी आदतें थीं, वो करते थे, सहाबा किराम ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह ईमान तो ले आया है लेकिन ये अमल भी कर रहा है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा क्या वो नमाज पढ़ता है, क्या बिल्कुल पढ़ता है, कभी यकीन रखो उसकी नमाज इन सारी चीज़ों से रोक देगी। और सहाबा फरमाते हमने देखा कि वो जब नमाज का अहतमाम कर रहा उनकी ज़िंदगी पाकीदा बन गई और बहुत अच्छा उनका इस्लाम हो गया। तो ईमान के साथ ये नमाज ऐसा है कि जिसकी नमाज ठीक हो गई अल्लाह उसकी सारी ज़िंदगी को ठीक कर देंगे और सारे दीन पर चलना अल्लाह उसके लिए आसान कर देंगे, अल्लाह आसान कर देंगे। और फिर अल्लाह से मांगने का सबसे बड़ा ज़रिया ये नमाज। सहाबा किराम के किस्से, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किस्से, गज़वे बदर के मौके पर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो एक 40 आदमियों का काफ़िला अबू सुफियान का, कि जो सामान तिजारत और सामान और आलात हर्ब लेकर जा रहा था और मुसलमानों पर उन्होंने आकर हमला करना था, उसको लेने के लिए निकले थे। सिर्फ एक घोड़ा था हज़रत मिक़दाद के पास और कोई जो है हथियार 10 से ज़्यादा नहीं थे। अल्लाह ने उनको तो रास्ता दिखला दिया और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बदर के मौके पर पहुँचे हैं तो 1000 मक्का के जंगजो बड़े गुस्से में और बड़े दांत पीसते हुए हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने मौजूद हुए। तो सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे पूछा कि क्या ख्याल है। तो सब ने अर्ज़ किया कि अल्लाह के रसूल, जैसे जो आपका हुक्म हो हम तो आपके साथ हैं।
हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने वालों से ख़ास तौर पर पूछना चाहते थे कि मदीने में जो आपकी हिजरत करके तशरीफ़ आवरी हुई, उनसे ये वादा हुआ था कि मदीने में रहते हुए अगर कोई दुश्मन हमला करेगा तो ये हमारा साथ देंगे मदीने वाले मुसलमान, लेकिन बाहर जाकर हुक्म यहाँ अगर दुश्मन आया तो वो मुआहदा नहीं था, इसलिए बार बार हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा से मशवरा कर रहे थे। तो मदीने वालों को एहसास हो गया और मदीने वालों का, या रसूल अल्लाह, क्या आप हमसे पूछना चाह रहे हैं तो सुनिए, हम आपके साथ हैं, हम ये कहेंगे आप भी चलें, आपके ये मुसलमान उम्मती भी चलें, आपका रब भी आपके साथ हो और हम बिल्कुल आपके साथ हैं। इज़हब अंता व रब्बुका फ़क़ातिला इन्ना मअकुमा मुक़ातिलून। अगर ये बाहर जंग का नौबत आ गई है और ज़्यादा तादाद अंसार की है तो जैसे आप जहाँ जहाद करेंगे तो हम भी शाना बशाना आपके साथ हैं। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा चमक उठा और आप खुश हुए कि अंसार मदीना ने मेरी मदद का कैसे अंदाज में इजहार किया है। और फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फिर सहाबा तो रात के वक्त में सोए और अल्लाह के रसूल एक दरख्त के नीचे सारी रात अल्लाह से मांगते रहे। और अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि हमने एक सायादार झोंपड़ा सा बना दिया, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके नीचे खड़े हुए हैं, नमाज पढ़ रहे हैं और नमाज में रो रहे हैं, आपकी दाढ़ी मुबारक तर हुई और दाढ़ी मुबारक से जहाँ पे खड़े हुए थे इतने आंसू गिरे कि वो ज़मीन भी गीली हो गई। और ए अल्लाह, अगर ये छोटी सी जमात अगर आज ये ख़त्म हो गई तो फिर रुए ज़मीन पर आपकी इबादत नहीं की जाएगी। ये नहीं कहा ताजिर नहीं रहेंगे मदीने में, या ज़मींदार नहीं रहेंगे, ये दुनिया को चलाने वाले नहीं रहेंगे, नहीं, इस दुनिया की बका का दरिया ए अल्लाह तेरी इबादत है, मैं जिस मेहनत के लिए आया था तेरी बंदगी में लाना, ए अल्लाह ये ख़त्म हो जाएगा। हज़रत आप रोने की ऐसे आपका जो जिस्म हिल रहा है, आपकी चादर मुबारक गिरी, हज़रत बकर सिद्दीक ने पीछे से आकर यानी अपने कोल दोनों हाथों में आपको मोहब्बत में ले लिया, ए अल्लाह के रसूल बस कीजिए, अल्लाह ने आपकी मदद कर दी। और इन 313 को जो बिल्कुल निहत्ते थे, हज़ार के मुकाबले में अल्लाह ने फतह अता फरमाई, ये इसी नमाज की बरकत। ग़ज़वा अहज़ाब के मौके पर, ग़ज़वा अहज़ाब के मौके पर भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो भी बहुत खौफ का था, बल्कि बाद सहाबा तो कहते हैं कि ग़ज़वा अहज़ाब का मौका ये ज़्यादा डर वाला था, क्योंकि ग़ज़वा बदर में तो बच्चों को भी शौक था हम जाएँगे। और अब्दुर्रहमान इब्ने औफ ने बताया कि जब मैदान बदर में अबू जहल और सरदारान मक्का और हज़ार जंगजू सामने नज़र आए तो बड़ी घबराहट थी। तो मैंने देखा दाएं और बाएं कोई ऐसा आदमी हो जो इस जंग के वक्त में मेरी मदद कर सके, तो दाएं तरफ भी बच्चा, बाएं तरफ भी बच्चा। मैंने कहा ओहो, ये मेरी मदद करें, ये तो खुद मदद के मोहताज हैं, इनकी हिफाजत मेरे ज़िम्मे है। कहा मैं उन बच्चों के बारे में ये सोच ही रहा था कि दोनों ने एक बात दिगरे सवाल किया, चचा जान आप अबू जहल को जानते हैं? बड़ा अजीब सवाल, तुम अबू जहल को पूछ रहे हो, क्यों? वो तो इस लश्कर का, दुश्मनों का सरदार है। तो हमने घर से सुना है कि वो अल्लाह और अल्लाह के रसूल का, अल्लाह के दीन का दुश्मन है। हम अपने घरों से इस जज्बे से निकले हैं कि रुए ज़मीन पर यह तो अल्लाह का दुश्मन रहेगा, हम शहीद हो जाएंगे या उसको जो है हम मार कर रहेंगे। तो बच्चों का ये भी जज्बा। और सहाबा फरमाते हैं ग़ज़वा खंदक के मौके पर, ग़ज़वा अहज़ाब जिसमें सारा अरब मदीने की ईंट से ईंट बजाने, 10,000 की उनकी तादाद उस ज़माने में, वो आ गए थे तो उस वक्त भी, और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त भी नमाज और दुआओं में। सहाबा किराम ने पूछा या रसूल अल्लाह, इस खौफ के वक्त में हम क्या करें, हमारे तो कलेजे मुंह को आ लगे हैं खौफ की वजह से। आपने फरमाया दुआ अल्लाह की तरह मुतवज्जे हो और अल्लाह से दुआ करो, अल्लाहुम्मा सुर आवरातिना व आमिन रवआतिना। ये दुआ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखलाई। और ग़ज़वा बदर और इस मौके पर या हय्यू या क़य्यूम बिरहमतिक अस्तगीस, अल्लाह के रसूल ने यह दुआया कलिमात सिखलाई। हुज़ैफ़ा इब्ने यमान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं एक ही खंदक का खोदना अरबों के लिए था ही पहली दफ़ा, अरब खंदक को जानते ही नहीं थे। ये खंदक लफ्ज़ भी ये जो है फारिस के मुल्क वालों का था, सलमान फारसी ने बताया। और खंदक खोदते हुए सहाबा किराम के पास भूख की हालत में थे, कि मदीने के कई किलोमीटर खंदक को खोदना हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने उनको नाप नाप कर इलाके दिए और भूख की हालत में खंदक खोद रहे हैं। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि एक शख्स हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आए
और अपने पेट पर से कपड़ा उठाया, ए अल्लाह के रसूल भूख का ये हाल है, कमजोरी ऐसी कि पेट पर एक पत्थर बांधा हुआ है कि कमर झुक नहीं रही, इतनी कमजोरी, भूख की शिकायत की। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने बदन मुबारक से पर्दा कपड़ा उठाया तो आपके पेट पर दो पत्थर बंधे हुए थे। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फौरन उन्हें देखा और दौड़कर अपने घर की तरफ आए और अपनी बीवी से कहा, ए नेक बख्त, घर में कुछ है? मैंने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हालत देखी है। वो कहने लगी, कुछ नहीं, ये बकरी का बच्चा है, लेकिन जान कुर्बान हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, ये ज़िबा करके दे दो, मैं पकाऊंगी, और कुछ जो पड़े हुए हैं ये मैं पीस लूँगी, चंद रोटियाँ हो जाएंगी, थोड़ा सा गोश्त हो जाएगा, तो चार पाँच आदमी आ जाएँ। कहाँ बकरा ज़िबा करके दिया और उन्हें कहा, आटा पीसो, पकाओ और मैं हुज़ूर को बताता हूँ। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और अर्ज़ किया, ए अल्लाह के रसूल, ये वाकई जहाँ घर में कुछ खाना तैयार किया, आप आ जाएँ, एक छोटा सा बकरी का बच्चा और कुछ रोटियाँ हैं, आप और कुछ आदमी आ जाएँ। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुनादी करवा दी कि ये 1400 के करीब जो हैं, 1000 से ज़्यादा मुसलमान हैं, ए खंदक वालों, तुम सब जाबिर के घर आ जाओ, तुम्हारी दावत। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला तो परेशान हो गए, फौरन उल्टे पांव दौड़े और बीवी से कहा कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो सारे खंदक में ऐलान करवा दिया, कहा तुमने उनको बता दिया था, अब औरतों का भी यकीन देखें। उन्होंने कहा, हमने हुज़ूर को बता दिया। कहा, फिर अल्लाह जाने, अल्लाह का रसूल जाने, अल्लाह ताला ज़रूर इसमें बरकत डाल देंगे, कोई घबराने की ज़रूरत नहीं। और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले आए और फरमाया कि हंडिया को भी ढककर मुझे दे दो और रोटियां भी ढककर मुझे दे दो। और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हाथ से टुकड़े तोड़ते रहे और गोश्त उस पर रखते रहे, सब सैर होकर जाते रहे, पूरा लश्कर वो सैर हो गया और आखिर में वो सालन और वो जो है रोटी ऐसे ही बची हुई थी जैसे शुरू में थी। और फिर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये तो आदमी यहाँ इनके घरों में भी खाना नहीं है, इनके बच्चे और इनके जो हैं औरतें भी भूखी हैं, वहाँ भी भेजो। वहाँ भी भेज दिया और फिर भी इसमें कमी नहीं आई। तो हुज़ैफ़ा इब्ने यमान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुलाया कि है कोई जो सख्त अल्लाह ने हवा, सर्दियों की रातें थी और थकावट और भूख का ये हाल था, और मदीने की सर्दी हवाएं जो हैं वो ज़मिस्तानी हवाएं जैसे जिस्म काटती हैं, और सहाबा किराम के जिस्मों में कपड़े नहीं थे। हुज़ैफ़ा इब्ने यमान सर्दी से बचने के लिए ये नहीं कि कोई स्वेटर, कोई चादर गरम या दो तीन जोड़े पहन ले, नहीं, का उस सर्दी से बचने के लिए गड़ा खोद कर उसमें बैठा हुआ था कि बराह रास्त घर ये सर्दी की जो थपेड़े हैं ये तकलीफ ना पहुँचाएँ। कहते मैं तो छुपा हुआ था। हुज़ूर ने फरमाया, है कोई जो दुश्मनों की खबर लेकर आए? कहा मैं और छुप गया कि मुझ में कहाँ हिम्मत है और यह अंधेरी रात है और इतनी सख्त। का हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरा नाम ले लिया, ए हुज़ैफ़ा उठो और आओ। है हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जब हुज़ूर ने फरमाया तो उठे और कहा, जाओ तुम हालात मालूम करके आओ और वहाँ कुछ जो है गड़बड़ न करना, बस सिर्फ देख कर आओ। कहा जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमर को मानने की नीयत से मैं उठा तो मेरा जिस्म ऐसा हो गया जैसे मुझे सर्दी लग ही नहीं रही। यह है अल्लाह के अमर को मानना। कुर्बानी की सूरत तो होती है लेकिन अल्लाह मानने वालों को फिर ज़ाय नहीं करते। उन्हें खंदक पार की और उन लोगों में वो गए और देखा कि हवाएं इतनी तेज़ से, अल्लाह फरमाते हैं कि देखो हमने कैसे किफ़ायत की, बड़े बग़ैर जंग लड़े, कैसे उनके दिलों में रोह बिठाया। इस ठंडी हवा में एक सर्दी और उनके खेमे उखड़ रहे हैं, जानवर उनके भिदक रहे हैं, और वो जो खाना पका रहे अपने बड़ी तैयारी से आए थे कि तो ये आखिरी मार्का होगा मुसलमानों के साथ, अपने जानवर लेकर आए थे, तो उनकी हंडियाँ जो हैं उलटने लगी, तो उस पर वो सब घबरा गए और अर्रहील अर्रहील की आवाज़ चली, कुछ करो और कुछ करो। अब ऐसे वो होशियार थे कि हुज़ैफ़ा इब्ने यमान जब उनके यहाँ गए तो अबू सुफियान को जो सरदार था उसको महसूस हो गया कि कोई आदमी आया है, कभी देखो कोई अजनबी हम में आया है, देखो एक दूसरे से पूछो। तो अल्लाह ही ने समझ अता फरमाई कि हुज़ैफ़ा इब्ने यमान फरमाते हैं कि मैंने फौरन अपने दाएं वाले से पूछा तुम कौन हो, तो वो भी मरूब हो गया कि भाई ये तो मुझसे पूछ रहा, और बाएं तरफ वाले से पूछा तुम कौन हो, उसने भी अपना नाम बताया और मुझसे कोई ना, उन दोनों ने मुझसे नहीं पूछा। और फिर मैं वापस आया, एक मौका ऐसा आया कि दुश्मन को मारने के लिए मैंने जो है तीर भी चिल्ली पर चढ़ाया, लेकिन अल्लाह के रसूल का जो है मेरा कौल याद आ गया और मैंने आते हुए फिर फरिश्तों को देखा और उनकी कोई बात सुनी और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया कि जब मैं वापस आया अल्लाह के रसूल उस वक्त भी नमाज पढ़ रहे थे।
तो ये नमाज अल्लाह ने ऐसी इबादत अता फरमाई है कि जब नमाज दिन बन गई तो सारी जिंदगी के आमाल, हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अनहु जब किसी इलाके का किसी को निगरान और गवर्नर बनाते थे तो उसकी नमाज देखते थे। और हदीस में भी आता है क़यामत में सबसे पहले नमाज के बारे में सवाल होगा, इसलिए जिसकी नमाज सही है तो ये अलामत है कि उसके सारे आमाल ठीक है। इसलिए अल्लाह के रास्ते में जैसे दावत देकर अपने यकीन को बनाना है, इसी तरह अपने नमाज़ों की भी मेहनत करनी है। वो यकीमून सलात, नमाज़ों को कायम करते हैं, नमाज़ों को दुरुस्त करके पढ़ते हैं और फिर नमाज़ों की तरफ आना कि अल्लाह ताला इस नमाज की बरकत से, यानी जैसे अब पहले अर्ज़ किया गया था कि 5 नमाज़ें हैं और अल्लाह 50 नमाज़ों का सवाब अता फरमाएंगे। इसी तरह हमारी सारी ज़िंदगी, जैसे कि इंसान ये आमाल का मशीन है और आमाल का सरमाया, हर हर सांस और हर हर लम्हा अल्लाह के हुक्म के मुताबिक हो और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े के मुताबिक। मुख्तसर सी ज़िंदगी दी है, 60 साल भी जिसकी ज़िंदगी है या 80 साल है, तिहाई हिस्सा तो सोने में जाता है, 12-13 साल इसके बचपन के हैं और फिर बुढ़ापे में इंसान फिर कमज़ोर आय हो जाता है, फिर कहाँ पहले की तरह वह अमल कर सकता है। ये 7-8 साल का अरसा, उसमें इंसान खाना पीना भी है, उसमें इंसान का अपना कारोबार भी है, फिर अल्लाह की इबादत का वक्त, ये तो चंद घड़िए हैं। तो भाई ये अगर हम अल्लाह के, ये हमारा अल्लाह के दीन अल्लाह के अमर के मुताबिक गुजर जाए तो अल्लाह सारी ज़िंदगी को इबादत वाला शुमार कर लेते हैं। इसलिए कहते हैं इंसान का तो हर अमल वो अल्लाह का अमर, हर अमल में ये कि भी अल्लाह ये अल्लाह के अमर की वजह से और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े पर। बनी इसराइल का एक किस्सा आता है, एक शख्स उसके दिल में ये बात आई कि मैं फ़लाँ बस्ती में अपने मुसलमान भाई से मिलने के लिए जाऊं और अल्लाह के लिए मिलने जा रहा हूं। वो मिलने के लिए गया, चल पड़ा, अल्लाह ने फरिश्ते को बिठा दिया और फरिश्ता आदमी की सूरत में पूछता है कहाँ जा रहे हो, कहा मैं तो अपने भाई से मिलने जा रहा हूँ फलां बस्ती में, क्या उससे कर्जा लेना है, कोई मामला करना है, कोई हक देना का नहीं, कहा किस लिए, कि अल्लाह की रजा के लिए, कहा फिर सुन लो, अल्लाह ने तुम्हें भी पाकीज़ा कर दिया और तेरा चलना भी पाकीज़ा हो गया और तेरे चंद कदम उठाने की वजह से अल्लाह ने तुम्हारे लिए जन्नत में एक जन्नत का महल तैयार कर दिया, तिबता वताबा ममशाक वतबवा तफिल जन्नति मंजिला। इसलिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा किराम, इन्हें कैसे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन दिया, अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह तआला, एक सहाबी बताते हैं कि हम अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह तआला के साथ ये इराक़ के इलाके में जहाँ दजला है वहाँ पर जब अल्लाह के रास्ते में निकले और दुश्मनों के मुकाबले में थे तो हर जब जंग से पहले जब मैदान में पड़े हुए हैं, हर नमाज के बाद एक निदा आवाज़ लगती थी कि आओ आपस में सीखें, तो सहाबा किराम एक दूसरे से अल्लाह के अहकाम को सीखते थे, वुज़ू के अहकाम, नमाज़ों के अहकाम। इसलिए अल्लाह के रास्ते में निकल कर इस मेहनत में अल्लाह के हुक्मों को सीखना, फ़ज़ाइल की तालीम, कि ये फ़ज़ाइल की तालीम ये बुनियाद है कि अल्लाह ने दुनिया और आखरत और सारे हालात और उमूर को सही बनाने के लिए अल्लाह ने अपने अहकाम दिए, ये फ़ज़ाइल अल्लाह के वादे। और जहाँ भी ये हल्के लगते हैं, जैसे कि आता है अल्लाह के फरिश्ते हैं जो तलाश करते रहते हैं जिक्र वालों को, जहाँ भी थोड़े से मजमुओं को देख लेते हैं कि वो अल्लाह के जिक्र में मशगूल हैं। अब काल अल्लाह काल रसूल, अल्लाह का क्या हुक्म है, ये फ़ज़ाइल हम सुन रहे हैं, फिर आपस में मुदाकरा करके आमाल सीख रहे हैं, तो जब तक ये मजलिस लगी होती है फरिश्ते उस मजलिस में आकर जहाँ अपने वो जहाँ तांता बांध लेते हैं, दाएं बाएं सामने पीछे सारी फिदाएं भरती हैं और फिर एक दूसरे के ऊपर आसमान दुनिया तक ये तांता बन जाता है। और जब तक ये मजलिस लगी रहती है फरिश्ते वहाँ मौजूद रहते हैं, फिर अल्लाह के बारगाह में हाजिर होते हैं, बावजूद अल्लाह जानने के मेरे बंदे क्या कर रहे थे, फिर भी पूछते तुम कहाँ से आए हो, ए अल्लाह हम तेरे बंदे थे, तेरे जिक्र में लगे हुए थे, उनके पास से आए हैं, मेरे बंदों वो किसको याद कर रहे थे, ए अल्लाह आपको, आपका जिक्र कर रहे थे, क्या मुझे देखा है, का देखा तो नहीं, अगर देख लेते तो और ज़्यादा जिक्र में लग जाते, क्या मांग रहे थे, ए अल्लाह जन्नत मांग रहे थे, क्या जन्नत को उन्होंने देखा है, ए अल्लाह देखा तो नहीं, अगर देख लेते और ज़्यादा उसकी तलब में लगते, किस चीज़ से पना चाह रहे थे, जहन्नम से पना चाह रहे थे, क्या जहन्नम से को देखा था, नहीं ए अल्लाह अगर देख लेते तो और पना मांगते, फरमाए फरिश्तों तुम गवाह रहो, मैं तुम्हें गवाहत बनाता हूँ, जिस चीज़ को वो मांग रहे थे जन्नत वो मैंने उनको अता की और जिस चीज़ से पनाह मांग रहे थे उससे मैंने पनाह अता फरमा दी।
तो इसलिए मस्जिदों में ऐसे हलकों का लगना, अल्लाह के रास्ते में निकल कर फ़ज़ाइल की तालीम, जो फ़ज़ाइल की तालीम हमें अल्लाह के अहकाम के सीखने पर और उलमा से राबता कर कर अपनी ज़िंदगी के शोबों को अल्लाह के अहकाम के मुताबिक करने तक पहुँचा दें, ये फ़ज़ाइल की तालीम बुनियादी चीज़ें हैं। इसलिए कहते हैं जैसे ढाई तीन घंटे चार घंटे हम रोज़ाना दावत दें, ऐसे ही हम तालीम के हलकों में बैठें, घरों में तालीम हो, मस्जिदों में तालीम हो, अल्लाह के वादों को सुनकर हमें शौक़ हो कि हमारी ज़िंदगी का हर सांस अल्लाह के हुक्म और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े के मुताबिक हो जाए। वो फरिश्ते अर्ज़ करते हैं, ऐ अल्लाह, इसमें तो एक आदमी ऐसा है जो शुरू से इस मजलिस में नहीं बैठा और ना उसका मकसूद ये इल्म हासिल करना, इन फ़ज़ाइल का सुनना था। वो तो अपनी किसी हाजत से आया था, किसी यहाँ कोई शख्स बैठा उसके लिए वो बैठ गया, इसलिए वो बैठा। अल्लाह फरमाएंगे, हम कौमुन ला यश्का बिहिम जलीसुहुम, ये ऐसी कौम है कि आज इनके पास बैठने वाले को भी मैं महरूम नहीं करूँगा, उसको भी मैंने बख्श दिया। इसलिए भाई हमारे ये जो उलमा से फ़ज़ाइल की तालीम में बैठना और उलमा से जुड़कर जो है पूछ पूछ कर अपनी ज़िंदगी को, ये मुबारक दीन, ये अल्लाह का उतारा हुआ दीन, ये ऐसी ज़िंदगी है कि अगर ये हमारी ज़िंदगी में आ जाए, ये लाखों करोड़ों इंसानों की ज़िंदगी के बदलने का ज़रिया बने। कि मुसलमानों के अखलाक, मुसलमानों के आदाब जो फैसले, मुसलमानों के आपस में सलूक, कितने किस्से हैं। जैसे असल तो दावत है, दावत की वजह से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा की दावत की वजह से ये लाखों इंसान दावत में आए। मुसलमान उमर रजी अल्लाह तआला की बहन के घर तालीम का हल्का हुआ, उमर रजी अल्लाह तआला की हिदायत का जरिया बना। कि काफिरों ने तो उनको कितने बड़े मकसद के लिए, रूए ज़मीन के सबसे बड़े गुनाह के लिए भेजा था, और गुस्से में तलवार लिए जा रहे थे, एक सहाबी ने बाबा के मामला बड़ा ख़तरनाक है तो उमर को रोक लिया। ए उमर क्या कहा कि बस आखिरी फैसला है, समझ गए। ए उमर, क्या तुम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कौम बनी हाशिम से मुतमईन हो गए हो कि वो तुम्हें छोड़ देंगे? अच्छा, तो तुम उनके मुत्तबे और पैरोकार हो, पहले तुम्हारा ही काम कर दूं। करीब था कि तलवारें जो टकराएं और किसी का खून हो। वो सहाबी बड़े समझदार था, ए उमर तुम कहाँ तक इसका मुकाबला करोगे, ये दीन तो तुम्हारे घर में दाखिल हो चुका है। मेरे घर में कैसे दाखिल हो गया? कि तुम्हारी बहन फातिमा वो इस कलमे का इकरार कर चुकी है। बस सर हर तरह से तवज्जो हटी और अपनी बहन को सजा देना और बहनों ही को मारना इसका इरादा करके वो घर में गए और ज़ोर ज़ोर से दरवाज़ा खटखटाया। हज़रत खब्बाब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वो उनको कुरान पढ़ा रहे थे, ऐसे था पढ़ना पढ़ाना। तो वो तो बेचारे पहले ही आग के अंगारों पर लिटाए जाते थे, उनको बहुत मारा जाता था, कोई उनका ख़ानदान था ही नहीं, सब कुछ अल्लाह के लिए बर्दाश्त करें, वो तो छुप गए। जब बहनों ही ने दरवाज़ा खोला तो उनकी पिटाई शुरू कर दी। अब बहन को गैरत आई कि मेरे शौहर को मेरा भाई मार रहा है, मेरा भाई मार रहा है। आगे आए तो उनको भी ऐसा मारा कि चेहरे से खून टपकने लगा। कुछ थके, कुछ मंदिर देखा, कुछ शर्म सी आई, तो फौरन नादिम हुए। और इधर हजरत उलमा फरमाते हैं कि भी ये अब बहन और बहनों ही दुआ भी कर रहे थे उनके लिए, क्योंकि कुछ अरसा लगा वहाँ पर और नदामत की वजह से। लाओ ये सहीफा क्या जो तुम पढ़ रहे थे? बहन ने कहा, हरगिज नहीं, ये सहीफा पाक है और इसको पाक लोग छूते हैं। गुसल करवाया और जब कुरान पाक की आयात सामने आई तो दिल उनका बिल्कुल नरम हो गया और वहाँ से दौड़े। और हुजूर उस वक्त हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दारे अरकम में दावत का काम चला रहे थे। फरमाया, दावत तो हमने हर हाल में देनी है, हालात चाहे जैसे भी आ जाएं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बरमला मक्के में दावत देने से मना किया, आपकी एक बद्दुआ काफिरों की हलाकत के लिए काफ़ी थी, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस पाबंदी को कबूल करके दारे अरकम में दावत शुरू कर दी। और दारे अरकम में सीखना सिखाना सारे आमाल हो रहे हैं और लोग यहाँ आकर मुसलमान हो रहे हैं। शेबे अभी तालीम में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी कौम को अगर से उनमें बहुत से मुसलमान नहीं हुए थे, 3 साल तक बंद रखा गया। बहुत से काफिर काफिर होते हुए अहले मक्का, वो हुजूर के बड़े हमदर्द थे,
लेकिन गलबा जो है बदमाश लोगों का था, इसलिए उन्होंने कहा कि भाई इनको बंद करो। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी कौम को शेबे अबी तालिम में बंद किया गया कि कोई बाहर से इनका कोई ताल्लुक ना हो, खाने पीने की चीज़ कोई ना लाए। इसलिए भूख और प्यास की हालत में ये गुजरा। रातों के अंधेरों में कोई जवान जाकर मक्के से बहुत दूर गाँव में जाकर कुछ खाने पीने की चीज़ ले आता, थोड़ी बहुत मिलती जिसे ज़िंदगी का सिलसिला, वरना रातों को उनके बच्चों के रोने और बिलबिलाने की आवाज़ फिदाओं में गूंजती थी। पाबंदी बर्दाश्त की लेकिन दावत को नहीं छोड़ा, दावत चल रही है। वो तो अल्लाह की शान ऐसी हुई कि गालिबन अबू तालिब ने यह ख्वाब देखा कि वो जो अहदनामा लिखा हुआ है उसको दीमक लग गई है, और जब दीमक लग गई है अहदनामा ही ख़त्म, तो वो मामला ही ख़त्म। तो बात चली, कहा कि देखो, और बाद लोग चाहते भी थे ये जुल्म हो रहा है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितने अच्छी सिफात वाले। जब उस अहदनामे को लाया गया तो वाकई सारे अहदनामे को जहाँ दीमक ने खा लिया था, सिवाय जहाँ अल्लाह का नाम लिखा हुआ है वो महफूज था, बाकी काफिरों की जो शर्तें थी सब खा ली। इस तरह 3 साल बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी कौम शेबे अबी तालिब से निकली। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दार अरकम की तरफ गए, हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दरबानी के फ़राइज अंजाम दे रहे थे, एकदम घबराए कि उमर आ रहा है, ए अल्लाह के रसूल ये उमर आ रहे हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समझ गए कि रात को जो मैंने दुआ मांगी है अल्लाह से वो उमर के हक में कबूल हो गई। ए अल्लाह, ये अम्र इब्न हिशाम जिसका बाद में नाम अबू जहल पड़ा, और ये उमर इब्न खत्ताब, दोनों उमर नामी बड़े कुव्वत वाले हैं, अपनी सलाहियतों को ज़ाय कर रहे हैं। ए अल्लाह, इनमें से किसी एक को तो हिदायत देकर इस्लाम को मजबूत फरमा दे। तो समझ गए कि हज़रत उमर के जो है हज़रत उमर के हक़ में ये दुआ कबूल हुई है, तो फौरन का आने दो इसको। और वह हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने बैठे और कहा, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। तो सहाबा किराम की दावत और सहाबा किराम की कुर्बानियाँ ये हिदायत के और ऐसे लोगों के जहाँ दीन में आने का ज़रिया बना। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला बहन के घर की तालीम ये ज़रिया बना, और सहाबा के अखलाक और इबादात के माहौल के हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब फातह बनकर मक्का मुकर्रमा में आए हैं तो हुज़ूर किसी साहबे ने कह दिया, अल्यौम यौमुल मलहमा, आज जो है ये 18-19 साल की जो तकलीफ़ें हैं, मक्के वालों ने मक्के में 13 साल सताया और 5-6 साल 7 साल जो है ये मदीने में सताया, 18-19 साल, आज उसका बदला लिया जाएगा। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फौरन ऐलान कराया कि ऐलान करो, अल्यौम यौमुल मरहमा, आज तो रहम करने का, दरगुजर करने का और लोगों से माफ़ करने का दिन है, ये ऐलान करवा दिया। और आपकी तरफ से जो अबू सुफियान के घर में दाखिल हो वो अमन वाला है, जो अपना दरवाज़ा बंद कर ले वो अमन वाला है, जो बैतुल्ला में आ जाए वो अमन वाला है, ये आम ऐलान। जब कुफर की ताकत ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये अखलाक देखे तो उनकी कमर टूटी और धड़ाधड़ लोग इस्लाम में दाखिल होना शुरू हो गए। तो ये अखलाक और दरगुजर करना, ये कितने ऊंचे अखलाक हैं, कितने बड़े मुअस्सिर हैं। सारा मक्का इसी पर इस्लाम, और फैसला हो गया कि अब बिलाद अरब में सिर्फ या इस्लाम कबूल होगा या फिर तलवार, इसके अलावा नहीं। तो धड़ाधड़ लोग इस्लाम में आना शुरू हो गए। सफवान इब्न उमैया ये बहुत सख्त काफिर था, और जिसने पहले हज़रत उमर को भेजा था कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शहीद करके आओ, वो वहाँ मुसलमान हो गए। अब जब मक्का फतह हुआ तो ये मक्के से भागे और बहुत यानी गुस्से में, और अपने आप को समंदर में डालकर मारने के लिए, लेकिन उनकी बीवी इस्लाम ला चुकी थी, उसकी बीवी मुझे मुसलमान हो गई, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर कलमा पड़ा तो सारी हकीकत खुल गई। और उसने जो है उमर को कहा, ए उमर, तुम जाओ मेरे शौहर सफवान को बुला लाओ। हज़रत उमर दौड़े दौड़े गए, और सफवान जो है समंदर की तरफ जा रहा था, तो सफवान का ग़ुलाम था यसार, कहने लगा, देखो ये कौन आ रहा है? कहा, ये उमर आ रहा है। कहा, ये तो मुझे कत्ल करने के लिए आ रहा है, इसने पहले भी मुझे बहुत जहाँ तंग किया कि मैंने इसकी औलाद और इसके खर्चे का और इसके कर्जे का ज़िम्मा उठाया था, और ये मदीना गया था ताकि अलियाज़ बिल्लाह हुजूर को शहीद कर दे, ये मुसलमान हो गया, वो सारी चीज़ें मुझ पर आई, उस वक्त भी इसने तकलीफ़ दी, और ये तो मेरा खून बहाने आ रहा है। देखिए तो मेरा, ओ सफवान, मैं मुसलमान हूँ, मैं तुम्हारा खून बहाने नहीं आया, तुम्हें बहुत बेहतरीन पैगाम तुम्हारे लिए लेकर आया हूँ,
कि देखो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों में सबसे ज़्यादा सिला रहमी करने वाले, सबसे ज़्यादा नेक, सबसे ज़्यादा इंसानों की खिदमत करने वाले और माफ़ करने वाले हैं, तुम उनको छोड़कर कहाँ जा रहे हो, तुम उनको छोड़कर कहाँ जा रहे हो। उनकी इज्जत तुम्हारी इज्जत है, उनकी बादशाहत तुम्हारी बादशाहत है, वो तुम्हें माफ़ कर देंगे और इस्लाम में दाखिल हो जाओ, पिछले सारे गुनाह माफ़ हो जाएंगे। कहेंगे ये क्या कह रहे हो कि हाँ कि उनको तो हमने इतना सताया और अब जो है वो मक्के में फातह बन के दाखिल हुए। कह नहीं, वो अल्लाह के रसूल हैं, वो अबरुन्नास हैं, औसलुन्नास बिर्रहम, रहम रिश्तों को जोड़ने वाले हैं, कमज़ोरों की खिदमत करने वाले हैं और बहुत साफ दिल और नेक दिल वाले हैं। कहा कोई निशानी का मैं जाता हूँ, फिर दोबारा वो आए हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में। ए अल्लाह के रसूल, हमारा सरदार सफवान वो अपने आप को मारने के लिए जा रहा है और जहाँ जहाँ अपनी खुदकशी करके जहन्नम में जाएगा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको अमन दे दें। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, जाओ उसको बता दो ए सफवान हमने तुमको अमन दे दिया, ए सफवान हमने तुमको अमन दे दिया। अब ये बैठ गए दोबारा और जल्दी से पहुँचे, कहा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुम्हें अमन दे दिया। काम कैसे मैं तस्दीक करूँ, कोई निशानी है कि अल्लाह के रसूल ने मुझे अमन दिया है। फिर वो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी वो पगड़ी जो मक्के में दाखिल होते हुए अपने सर पर और चेहरे पर बांधी हुई थी, वो पगड़ी उनको दे दी। और उसने जाकर, उमर ने जाकर सफवान को दिखाई, तो फिर उनको कुछ इत्मीनान हुआ और वो आकर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आ गए। जब वो आए तो उमर और सफवान दोनों साथ थे, फौरन इस्लाम में दाखिल नहीं हुए। और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा को नमाज़ पढ़ा रहे थे, कहा ये कौन है, ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है और ये इनके सहाबा के सहाबा हैं, ये क्या कर रहे हैं, कि अल्लाह की इबादत कर रहे हैं, ये दिन में कितनी मरतबा करते हैं, 5 मरतबा इबादत करते हैं। अभी वो इस्लाम में दाखिल नहीं हुए। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सलाम फेरा और लोगों की तरफ मुतवज्जे हुए, तो सफवान ने पुकारा, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जी हाँ, क्या आपने मुझे अमन दे दिया है, ये बात सच है? और आपने ये भी कहा है कि अगर अब अमन दे दिया है, या तो तुम इस्लाम ले आओ, अगर इस्लाम ना लाओ तो फिर मैं 2 महीने तुम्हें यह मोहलत दे दूंगा, सोचो मेरे साथ रहो। आपने 2 महीने, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए, ए सफवान हमने तुमको अमन भी दिया है और सोचने के लिए 4 महीने हमने तुम्हें दे दिए, 4 महीने तुम सोच लो। ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक, वो बड़ा मुतासिर हुआ। और इन्हीं 4 महीने के दौरान जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुनैन और ताइफ की तरफ अपने सहाबा को लेकर निकले थे और फिर वहाँ जंगे होने का मौका पेश आया, तो उस वक्त हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुछ हथियारों की ज़रूरत थी। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, सफवान तुम्हारे पास हथियार हैं, तुम कुछ हमें जो है दे दोगे, मैं मांग रहा हूँ तुमसे दे दोगे? कहा ज़बरदस्ती आप लेंगे कि आपका ज़ोर है और आप ले लेंगे, न दो फिर भी लेंगे, या खुशी खुशी? मैं खुशी से दूँ, आप मुझसे मुझे राज़ी करके लें। फरमाया नहीं, मैं मांग रहा हूँ उधार, जो चीज़ दी थी वापस, मैं तुमको वापस करूँगा। तो सफवान ने हथियार दे दिए और जब ये जंग हुई तो फिर मुसलमानों को अल्लाह ने, अल्लाह अपने रसूल को, अल्लाह ने अब और सहाबा को जो है फतह दी और बहुत ज़्यादा गनीमत हासिल हुई। और जब बहुत गनीमत हासिल हुई, एक वादी भरी हुई है बकरियों से, ऊँटों से और बकरी चराने वालों से, और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसमें चल रहे हैं और हुज़ूर को नज़र आ रहा है कि सफवान ये बड़ी ललचाई हुई नज़रों से इन चीज़ों को देख रहा है, क्योंकि उनके दिल, उसके दिल में काफिर है और इन सबा अब बकरियाँ और चरवाहे ग़ुलाम और फिर इतना सारा साधो सामान। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब उसको देखा तो कहा, ए सफवान क्या तुम्हें ये सब कुछ पसंद है? कहाँ, ये सब कुछ पसंद है। कहा जाओ, ये सारी वादी जानवर से भरी हुई मैं तुमको हदिया करता हूँ और ये तुम्हें हिबा कर देता हूँ। हालांकि अब तक वो मुसलमान नहीं हुए थे, जो ही देखा तो फौरन कहा कि अब तो मेरा दिल गवाही दे रहा है, मुझे मजबूर कर रहा है कि अल्लाह के नबी के अलावा कोई इतनी ज़्यादा सखावत नहीं कर सकता। और फौरन अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह पढ़कर वो इस्लाम में दाखिल हो गए। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सखावत और ये आमाल, कहते अबू सुफियान भी मुसलमान हो गए थे, लेकिन उनकी बीवी हिंदा, वो तो अबू सुफियान के मुसलमान होने पर बड़ी गुस्सा, बल्कि ऐसी जुरत के अपने खाविन को पकड़ कर ज़मीन पर लिटाया और उसको पीटना शुरू किया और मक्के वाले को आवाज़ दे रही है कि देखो इसको मारो, ये जो है डर की वजह से इस्लाम ले आया, जिनके खिलाफ लड़ता रहा।
लेकिन जब रात का मंजर आया और रात सन्नाटा था और हजरत सहाबा किराम और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैतुल्ला में अल्लाह के सामने खड़े होकर नमाज पढ़ रहे थे, दुआओं में लगे हुए थे, रो रहे थे, तो इस मंजर ने अबू सुफियान ने अपनी बीवी से कहा, देखो बालकोनी से पहाड़ पर से देखो बैतुल्ला का जो है मंजर। उसने जब देखा तो वो हैरान हो गई और कहने लगी कि अल्लाह की कसम, कभी भी इससे पहले अल्लाह की इबादत बैतुल्ला में ऐसी नहीं की गई जैसी आज हो रही है, तो आज मुझे भी यकीन हो गया कि ये अल्लाह के रसूल और नबी हैं। मैं भी अपना पिछला कुफर छोड़ती हूँ और गवाही देती हूँ, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। तो ये आमाल हैं इस उम्मत के, इस दीन के, कि हर अमल इंसानों की हिदायत का ज़रिया। ये अल्लाह का दीन हमारी ज़िंदगी में आ जाए, ये दीन हम हर शोबे में अल्लाह का दीन ज़िंदा हो जाए, तो ये जो दुनिया अल्लाह अमन का गहवारा बना दे, इनके इन आमाल की वजह से अल्लाह ताला काफिरों को भी हिदायत दे। और भाई दावत वाला काम ये तो अल्लाह ने हमें चुन कर दिया है, इसके लिए अल्लाह ने चुना, तुम बेहतरीन उम्मत हो इसलिए कि तुम्हें सारे इंसानों की नफा रसानी के लिए निकाला गया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को साथ लिया इस दावत वाले काम में। जो कलमा पढ़ता है वो दावत में लगता है। हज़रत अबू ज़र ग़फ़ारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इस्लाम से पहले कितने मुतासिर हैं, कितने डर रहे हैं, हज़रत अली से कितना अहद लेते हैं, लेकिन कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ के इस कलमे का यकीन और हुज़ूर की सोहबत और हुज़ूर की नसीहत से ऐसा दुनिया का तासर निकला, कि अल्लाह के रसूल मुझे इजाज़त दें कि मैं इनको जाकर दावत दूँ। हुज़ूर ने फरमाया, नहीं, हालात बहुत ख़तरनाक हैं और ये तुम्हें तकलीफ़ पहुँचाएँगे, तुम अपने इलाके में जाओ, वहाँ दावत वाला काम करो, और दावत वाला काम करके फिर तुम आ जाओ। कहेंगे, या रसूलल्लाह ऐसा नहीं हो सकता। उसी वक्त हुजूर के पास से गए और बैतुल्ला में जहां काफिर इस्लाम के ख़िलाफ़ मजलिसें लगाए हुए हैं और मुख्तलिफ सरदार अपने अपने जो हैं टोलियों के साथ बैठे हुए हैं और दुश्मनी की स्कीमें, दीन को ख़त्म करने की स्कीमें, वहीं अबू ज़र ग़फ़ारी कहते हैं, ओ मक्का वालों सुन लो, अबू ज़र भी इस इस्लाम में दाखिल हो गया और वो अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। बस ये सुनना था काफिरों का, सब उठे और सब उन पर पिल पड़े और उमड़ आए उन पर और उनका इतना पीटा कि जान निकलने का खतरा हो गया। इस सब को बर्दाश्त कर रहे हैं लेकिन दावत को छोड़ने के पर तैयार नहीं। हत अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु बड़े कद वाले थे, उनने देखा, बड़े समझदार थे, उन्होंने देखा और उन्होंने अपना जिस्म उनके ऊपर डाला, कहा, ओ मक्के वालों क्या बेवकूफ़ी करते हो, अगर ये शख्स यहाँ कत्ल हो गया तो ये कबीला गफ़ार का सरदार है, कबीला गफ़ार जो तुम्हारे शाम के सफ़र में पड़ता है और तुम वहाँ से अपने खाने पीने की चीज़ें, तिजारत का सामान लाते हो, वो रास्ता बंद हो गया तो भूखे मर जाओगे। उस वक्त अब्बास रज़ी अल्लाह तआला मुसलमान नहीं हुए थे तो उनको छुड़ाया और फिर दूसरे दिन हज़रत अबू ज़र ग़फ़ारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दावत दे रहे हैं, फिर तीसरे दिन दावत दे रहे हैं। गरजे के हर मुसलमान, चाहे मर्द हो या औरत हो, ग़ुलाम हो या आज़ाद हो, बड़ा हो या बच्चा, हर एक हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ दावत में, हत्ता कि हज़रत औरतें वो भी दावत में। हज़रत ख़दीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावत दी तो उन्हें अर्ज़ किया, ऐ अल्लाह के रसूल, सबसे पहले मुझे दावत दे रहे हैं तो मैं सबसे पहले आपकी दावत को कबूल करती हूँ। और इस दावत को कबूल करती है खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा की अब सलाहियत और आपकी सारी जहाँ ताकतें और सारा माल अब दीन पर खर्च कर हो रहा है। कहाँ अब तक तिजारत से घर में नेमतें और मालों की रेल पेल थी और खाने पीने की वाफिर मकदार थी, कहाँ इस कलमे को पढ़ते ही वो फिक्र वहाँ से बंद हो गई और सारा अल्लाह के दीन, क्योंकि आता है इनके बारे में, सबसे पहले जो हुजूर को तसल्ली दी, सबसे पहले दीन की मदद की और सबसे पहले कमज़ोरों पर जो माल खर्च किया, वह खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा है। कमाने की फिक्र का रास्ता बंद हुआ, खर्च के रास्ते खुल गए। चंद दिनों बाद ही यहाँ फाके गई और भूख की नौबत आ गई। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जैसे भी अर्ज़ किया था, बहन के घर तालीम और फातिमा जो बहन का सब्र और दुआ वो ज़रिया बना है बुनियादी तौर पर, तो हज़रत फातिमा का इस्लाम में आना यह हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की दावत से हुआ। जहाँ अल्लाह ताला ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उस्मान जैसे जहाँ दुन्नूरैन अता फरमाए कि आपके यके बाद दिगरे दो साहबदादियों के शौहर और दुन्नूरैन को कहा जाता है
और इतना माल लगाने वाले कि एक मौके पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपने जो दराहिम दिए खुश हो रहे हैं और कह रहे हैं कि अगर आसमान फराइज के अलावा अब अगर कोई दिन का काम न करे तो कोई उस्मान को नुकसान नहीं पहुंचाएगा, मैं उस्मान से राजी हूं, अल्लाह भी इससे राजी हो जाए। तो उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का इस्लाम में आना उनकी खाला सादा बिनत कुरैश की दावत से है। पहले उन्होंने दावत दी थी, फिर अबू बकर से मुलाकात हुई और अबू बकर उनको लेकर हुजूर की खिदमत में आए और सादा बिनत कुरैश तक दावत पहुंची थी, वो तो खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की दावत से पहुंची थी। तो भाई हज़रात अंबिया किराम की मेहनत और दावत जो इंसानों के दीन ईमान पर आने का रास्ता है और ये दीन ईमान दुनिया और आखरत में इंसानों के कामयाबी का रास्ता है। ख़त्म नबूवत के सदक़े अल्लाह ने यह मेहनत इस उम्मत को दी और इस उम्मत को चुना, इसलिए हुज़ूर ने फरमाया कि नबियों में से मेरा नसीब तुम्हारा नसीबा मैं हूँ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उम्मतों में से मेरा नसीबा तुम हो, यानी मेरी उम्मत जो दावत वाली उम्मत है। कुंतुम खैरा उम्मतिन उख़रजत लिन्नास। हज्जतुल विदा के मौके पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते सहाबा की तादाद ये तो 4 या 5 या 5.5-6 तक भी तादाद आती कबाइल चारों तरफ जहाँ सहाबा इकराम, लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो हज्जतुल विदा पर जो आखिरी मकदार है 1.25 लाख सहाबा। और उस जमाने में जो मीना और मुज़दलिफा और जो है अराफात, मीना और मुज़दलिफा यहाँ के पहाड़ तो बहुत तंग थे, ये तो काट काट कर अब रास्ते बनाए गए हैं और 1.25 लाख का मजमा ऐसे एक मैदान में जमा नहीं हो सकता। न सहाबा इकराम के पास ऐसा निज़ाम था कि ऐसे कोई साहिबान बनाया जाता, वो तो हर एक अपने अपने छोटे छोटे खेमों में और मीलों में उनका मजमा था। लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज्जतुल विदा के मौके पर जो खुतबा दे रहे हैं, गालिबन पीर का दिन था, आपकी आवाज़ का ये मौजज़ा कि 1.25 लाख सहाबा जो मीलों में फैले हुए, अल्लाह आपकी आवाज़ बग़ैर तर्जुमान और बग़ैर किसी आले के आखिरी इंसान तक अल्लाह पहुँचा रहे हैं। और आपने उसमें अहकाम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे अहकाम बयान कर रहे हैं कि सहाबा की आंखों में आंसू आ गए और कहने लगे हुजूर तो ऐसे हमें नसीहत कर रहे हैं कअन्ना हज्जतु मुवद्दिइन कि इस हज में अल्लाह के रसूल अपनी उम्मत को अलविदाई पैगाम दे रहे हैं, इसलिए इसका नाम हज्जतुल विदा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक हज ऐसा हज जिसमें अपनी उम्मत को अलविदा कह रहे हैं। और उसमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह पूछा अला हल बल्लगत, ए मेरे सहाबा क्या मैंने अल्लाह का पैगाम तुम तक पहुंचा दिया। ये सबको आवाज़ पहुंची, सब सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह ने एक ज़ुबान को कहा बला या रसूल अल्लाह, क्यों नहीं ए अल्लाह के रसूल, बल्लगत रिसाला अल्लाह का पैगाम आपने पहुंचाया, वो अदैत अल अमाना अमानत को अच्छी तरह आपने अदा किया, व नसहत अल उम्मा आपने उम्मत की बहुत बेहतरीन खैर खाही की, वजाहत फिल्लाह हक जिहाद ही अल्लाह के लिए आपने मेहनत का हक अदा कर दिया, हम इसकी गवाही देते हैं। अल्लाह ने अल्लाह के रसूल ने आसमान की तरफ इशारा किया अल्लाहुम्मा फशहद अल्लाहुम्मा फशहद अल्लाहुम्मा फशहद, ए अल्लाह आप गवाह रहिए कि ये तेरे बंदे मेरे बारे में तेरे नबी के बारे में गवाही दे रहे हैं कि मैंने पैगाम पहुँचा दिया। और फिर उम्मत को ये जिम्मेदारी दी अला फलयुबल्लिग शाहिद मिनकुम अलगाइब, तुम में से जो भी मेरे दीन की जितनी बात का शाहिद है उसको वो इल्म है, गाइब तक पहुंचाना ये उसका फरीदा है। अभी 5 लाख सहाबा, चंद हज़ार कब्रें बैत जहाँ वहाँ मिलती हैं, बाकी सहाबा किराम बैत मदीना मुनव्वरा से चलकर और कहाँ मराकश और स्पेन तक और कहाँ यूगोस्लाविया तुर्की के बाद यूनान तक और कहाँ खरासान तक और कहाँ चीन तक सहाबा किराम उस ज़माने में इस पैगाम को लेकर गए। और उनकी कब्रें इस बात की गवाही दे रही हैं कि अल्लाह के दीन के लिए मदीने में उनके घर झोंपड़े, मदीने में उनके घर मट्टी के, उनके घरों में दिया नहीं जलता और जहाँ मदीने में असबाब से खाली, लेकिन उनके दिल अल्लाह की दात पर ईमान और इंसानियत की हमदर्दी में ऐसे भरे हुए, चंद हज़ार कब्रें वहाँ मिलती हैं, बाकी सहाबा इस पैगाम को लेकर पूरी दुनिया में फैले और 3 सदियों तक ये मेहनत चलती रही, 2/3 दुनिया तक अल्लाह ने इस पैगाम को पहुँचाया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्नकुम अला बय्यनतिन मिन रब्बिकुम, तुम इस वाज़ह रास्ता और खुली दलील जो मैं देकर जा रहा हूँ इस पर तुम बाकी रहोगे। और क्या काम करते रहोगे,
मालन तदरफीकुम सरकरतान, जब तक कि तुम में दो बुरी चीज़ों का नशाना आ जाए। इन्नकुम अला बय्यनति मिन रब्बिकुम मालन तदरफीकुम सरकरतान, तुम खुले वादे रास्ते पर और खुली दलील पर हो और रोशन जो है तुम दीन पर हो, जब तक के दो नशा तुम में जाहिर ना हो। सकरतुल जहल, कि अल्लाह के अहकाम से तुम नावाकिफ हो जाओ और इसका नशा तुम पर छा जाए। वह सकरतु हब्बिल आयश, और दुनिया की मोहब्बत का नशा तुम में आ जाए, दुनिया की मोहब्बत इसको इसका नशा तुम में आ जाए। क्योंकि तुम जब बीना मारूफ बीना वादे दलील पर रास्ते पर हो तो अमरून बिल मारूफ, तुम नेकी का हुक्म करते रहोगे। व तन्हाउन अनिल मुनकर, तुम बुराई से रोकते रहोगे। व तुजाहिदुन फी सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते में जिहाद करते रहोगे। अपने जान और माल को लेकर अल्लाह के कलमे को बुलंद करके मैदानों में उतर कर तुम दावत देते रहोगे। फरमाए एक नशा आ गया, फदा दारफीकुम हुब्बुद दुनिया, दुनिया की मोहब्बत आ गई, दुनिया की मोहब्बत तुम्हारे दिलों में आ गई, तो ये इतनी ख़तरनाक चीज़ है कि तुम अपना फरीदा मनसबी, जिसकी वजह से अल्लाह ने ये तुम्हें इज्जत दी, फला तअमुरूना बिलमारूफ, तुम नेकी का हुक्म करना छोड़ दोगे। वला तनहौना अनिल मुनकर, और बुराइयों से तुम नहीं रोकोगे। वला तुजाहिदुना फी सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते में जिहाद नहीं करोगे। अल्लाह के कलमे को बुलंद करने के लिए जान और माल लेकर मैदानों में उतरना, लोगों से पूरी दुनिया के इंसानों को दावत देना, ये छोड़ दोगे। तो फरमाया अल्काइलून यौमइज़िन बिलकिताब वस्सुन्ना, उस दिन जो किताब और सुन्नत को लेकर उठेंगे और इसको बयान करेंगे, अल्लाह आखिरी ज़माने में उनको ऐसा अजर अता फरमाएंगे कि सबिकीन अलअव्वलीन मिनल मुहाजिरीन वल अंसार, कि अंसार और मुहाजिरीन में से भी जो सबिकीन हैं, अल्लाह इन कहने वालों को उनकी तरह अजर अता फरमाएंगे। भाई अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि सदियों बाद अल्लाह ने यह मेहनत अता फरमाई, और हमारी इस मेहनत का मकसद सारे इंसानों को नाकामी से निकालना, जिससे हर नबी अपनी कौम का हमदर्द और खैरख्वाह और अपना सब कुछ कौम के लिए लगाता है। ऐ मेरी कौम, वक्त लगाऊंगा, तुम्हारे पास आऊंगा, सलाहियतें लगा दूंगा, और तुमसे ज़रा बराबर अजर नहीं चाहता, तुम ईमान ले आओ, मैं तुम्हारा खैरख्वाह हूँ। इसी तरह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यह उम्मत सारी इंसानियत की तरफ भेजी गई है, सारी इंसान दुनिया भर के इंसानों को, कि हम तो सब तुम्हारा भला चाहते हैं, दुनिया और आखिरत की भलाई चाहते हैं, जो कुछ हमारे पास हो ये ले लो, लेकिन अल्लाह की ज़ात पर ईमान लाकर अल्लाह के अहकाम को मान लो तो दुनिया और आखिरत में कामयाब हो जाओगे। इसलिए हमारी मेहनत का मकसद तो पूरी दुनिया, और ये दावत वाला काम इतना आसान कि हर हाल में और हर जगह इंसान कर सकता है। ये रुकावटें और ये हालात और ये परेशानियाँ, ये तो इम्तिहान और अल्लाह के क़ुर्ब को तरक्की के लिए और अल्लाह के क़ुर्ब में ज़ाती के लिए आती है, ये इम्तिहान रोकने के लिए नहीं। जैसे कि अर्ज़ किया कि दार अरकम में हुजूर दावत दे रहे हैं, और शेबे अबी तालिम में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दावत दे रहे हैं, ग़ज़वाए सुलह हुदैबिया पर आपको वापस किया गया, और बज़ाहिर ये कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जैसी हस्ती भी, ऐ अल्लाह के रसूल, क्या हम हक़ पर नहीं हैं? हक़ पर हैं। क्या ये काफिर बातिल पर नहीं है? बातिल पर हैं। क्या इनके मरने वाले जहन्नम में नहीं जाएंगे और हमारे मरने वाले जन्नत में जाएंगे? ज़रूर जाएंगे। और फिर हम कसरत में हैं तो क्यों इनकी बात माने? ऐ उमर, अल्लाह का मुझे यही हुक्म है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के पास गए और उनसे ये बातें की। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने कहा, अल्लाह के रसूल हैं और ये अल्लाह का हुक्म है कि मुसलमान यहीं से वापस चले जाएँ। वो सुहेल सहाबी, ये बाद में मुसलमान हुए, इनके मुसलमान होने का वाक़ भी बड़ा अजीब है। तो सुहेल जो है, ये जो मुसलमान उस वक्त सुलह के लिए काफिरों की तरफ से आए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ने तुम्हारा मामला आसान कर दिया, और कहा भाई सुलह नामा लिखो। वो लिखने लगे तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को हुज़ूर ने बुलवाया, वो कातिब थे, लिखो कि यह अहदनामा है मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की तरफ से मक्के वालों की तरफ। वो कहने लगे, अब हज़रत अली ने मोहम्मद, पहले तो लिखा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखने लगे, सुहेल कहा नहीं नहीं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ना लिखो, ये तुम मुसलमान और रहमान और रहीम कहते हो, हम नहीं मानते, हम तो बिस्मिकल्लाहुम्मा मानते हैं। तो
तो हुज़ूर ने फरमाया ठीक है बिस्मिल्लाह ना लिखो, बिस्मिकल्लाहुम्मा लिख दो, वो लिखा। और फिर जब आगे लिखा मोहम्मद रसूलुल्लाह, रसूलुल्लाह की तरफ से हज़रत अली लिख चुके थे, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो कहने लगे हम आपको झगड़ा ही सारा ये है कि आप अल्लाह के रसूल हैं, इसी में तो झगड़ा है, हम नहीं मानते, आप लिखो मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह की तरफ से। हुज़ूर ने फरमाया ए अली रसूलुल्लाह को मिटा दो, या ए अल्लाह के रसूल मैं नहीं मिटा सकता। फरमाया मुझे बताओ, आपने अपने लुआब दहन को वहाँ लगाया और स्याही वहाँ मान पड़ गई। और फिर आगे उन्हें अपनी शराइत लगाई, उन्होंने कहा कि देखो अगर जो कोई मुसलमानों में से काफिर बन के हमारे पास आएगा हम बिल्कुल आपको नहीं देंगे, और अगर कोई मुसलमानों हम काफिरों में से मुसलमान बनकर आपके पास आएगा, आपके पास पहुंच भी जाए तो आपको वापस करना पड़ेगा ताकि हम उसको पीटें मारें अजाब दें दीन से रोकें। इसी असना में जी हाँ अबू जुंदल जो सुहेल के बेटे थे वो बेड़ियों समेत रोते चिल्लाते और गिरते पड़ते आए और सहाबा के बीच में अपने आप को डाला, ए अल्लाह के रसूल बड़ी मुश्किल से निकल कर आया हूँ और ख़ुद कोशिशों से निकल कर आया हूँ और मैं अब आप तक पहुँच गया हूँ। हुज़ूर ने फरमाया ए सुहेल अभी ये अहदनामा लिखा नहीं गया और मैं अल्लाह का नबी मुसलमानों का सरदार हूँ, मेरे कहने पर इसको हमें दे दो और वापस न ले जाओ। लेकिन सुहेल अड़ गए कि नहीं इसको वापस करना होगा, तो हुज़ूर ने कहा ए अबू जुंदल वापस चले जाओ। वो और रोए चिल्लाए और मुसलमानों के रोंगटे खड़े हो गए कि कैसे एक मुसलमान को जिसको दिन रात अदा दिया जा रहा है और अल्लाह के रसूल वापस कर रहे हैं, लेकिन अल्लाह का अमर यही है, तो उसको वापस किया गया। और उसके बाद जब अहदनामा लिखा गया हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सहाबा तुम अहराम खोल दो और अपने सर मुंडवाओ, तो सहाबा किराम हैरान और परेशान और ज़्यादा गम। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ालिब उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की उनकी खिदमत वहाँ उन खेमे में आए, ऐ उम्मे सलमा सहाबा मेरी बात मान नहीं रहे। कहा या रसूल अल्लाह सहाबा आपकी नाफरमानी नहीं कर सकते लेकिन उनको गम और रंज इतना है कि बैतुल्लाह के मुँह पर पहुँच कर तवाफ़ और बैतुल्लाह की ज्यारत किए बग़ैर हम वापस जाएँ। ए अल्लाह के रसूल आप अपने हल्लाक को बुलाकर अपना सर मुंडे। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर तशरीफ़ लाए, अपने हल्लाक को बुलाया और सर मुंडना शुरू किया, तो सहाबा भी जब अपने सरदार हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा तो एक दूसरे का सर मुंडने लगे, लेकिन गम और अफसोस में हाथ ऐसे हिल रहे थे कि बालों के साथ खाल भी कट रही थी, बाल भी नीचे गिर रहे थे और खून भी गिर रहा था। और इस पर अल्लाह ताला ने जब सहाबा किराम और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अहराम खुल गया और बग़ैर तवाफ़ किए, हालांकि आपने फरमाया हम लड़ाई के इरादे से नहीं आए, हम तो जानवर भी लेकर आए हैं सवारियों वाले या बादों के नज़दीक दिवा करने के लिए, हथियार हमारे पास कोई नहीं, सिर्फ बैतुल्लाह का तवाफ़ करना है और देखो अगर हम गालिब आ गए तो तुम्हें इसका फ़ायदा है बाद में। तो लेकिन उनने ना माना। अब सहाबा किराम बड़े गमगीन, लेकिन अल्लाह ने उतारा इन्ना फतहना लका फतहम मुबीना, ए प्यारे नबी और ईमान वालों ये जो आपने हम ये अल्लाह की बात को माना अपने जज्बात को कुर्बान किया हमने आपको फतह मुबीन अता फरमा दी। और फरमा यही फतह यही सुलह हुदैबिया दरिया बनी है मक्के के फतह होने का। तो बहरहाल भी अल्लाह ताला ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख़त्म नबूवत की ऐसे ये मेहनत अता फरमाई है। इस मेहनत का मकसद हर इंसान तक ये पैगाम कि देखो अल्लाह ने हमें दुनिया और आखिरत में कामयाबी करने देने के लिए ये दीन मरहमत फरमाया है और अपने अहकाम उतारे हैं, और दुनिया वालों को बताना सारे मुश्किलात के हल, सारे वबाओं का हल, सारी लड़ाइयों का परेशानियों का हल अल्लाह के दीन पर आना है, अल्लाह का वादा है। जिसे अर्ज़ किया कि अगर बस्तियों वाले ईमान और तकवे वाले हो गए हैं तो हम ज़मीन और आसमान की बरकतों के दरवाजे खोल दें। और कैसे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में अरबों की लड़ाई दुश्मनी है, अल्लाह ने इस दीन की बरकत से कैसे भाईचारे वाली ज़िंदगी अता फरमाई और कितना ऊंचा मकाम अल्लाह ने मरहमत फरमाया। तो इस सदियों बाद ये मेहनत हमें मिली है, अल्लाह इस मेहनत की कदर करने की तौफीक अता फरमाए। हाँ, और अल्लाह हमें इस मेहनत में हर हाल में इस्तकामत के साथ इस मेहनत को करने की तौफीक अता फरमाए। और ये मेहनत क्या है? सबसे पहले तो हम सारे इंसानियत की हमदर्दी लेकर और उनकी भलाई और खैरख्वाही के लिए ये अज़म करना
कि बकिया ज़िंदगी ए अल्लाह तेरे कलमे को बुलंद करने में और तेरे नबी की मेहनत को तेरे नबी के तरीक़े पर करना, ये हमारी ज़िंदगी का मकसद है। अगर ये मजमा इस बात का अज़म इरादा कर ले तो अल्लाह की नज़रों में इसकी कीमत बढ़ जाए और इसी नीयत पर ही अल्लाह के ताला के रहमत के फैसले आलम के लिए उतरें। तो बताए भाई, इसके लिए तैयार है ना इंशाअल्लाह? हाँ, ए अल्लाह, जो अब तक ये सारी परेशानियाँ और सारी जो है बीमारियाँ और सारी वबाएँ और इंसानियत जो है जुल्म की चक्की में पिस रही है, इस मेहनत को हमसे छूट गई इसकी वजह से, ए अल्लाह पिछली ख़ताओं से हम माफ़ी मांगते हैं और ए अल्लाह हम इस्तग़फ़ार और तौबा करते हैं और आइंदा के लिए अज़म कि ये मेहनत हमारी ज़िंदगी का मकसद है। हम तो जहाँ भी हों, हम हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं और सारी इंसानी की तरफ भेजे हुए हैं और हम तो हर एक को एक एक के दरवाज़े पर जाना और उसके बाद समझाना और दुनिया वालों को आवाज़ कि अल्लाह को मान लो, अल्लाह के अहकाम को मान लो, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत पर ईमान ले आओ, तकवे वाली ज़िंदगी इख्तियार कर लो, अल्लाह दुनिया में भी कामयाब कर देंगे और आखिरत में भी कामयाब कर देंगे। और हर उम्मत मुस्लिमा के हर फर्द को कि अल्लाह का ये पैगाम पहुँचाना ये हमारी जिम्मेदारी है। इसके लिए मस्जिदों का माहौल भी है, अपने घरों में भी बच्चों की तरबियत और दावत वाला माहौल है और पड़ोस किसी को भी ना छोड़ें और नीयत तो पूरी दुनिया के इंसानों तक जाने की हो, क्योंकि अल्लाह ने हमें इस मकसद के लिए भेजा। इसके लिए भाई जितने भी साथी हैं, ये 7 महीने और साल, अभी तो कुछ हालात हैं लेकिन इंशाअल्लाह 7 महीने और साल के ज़रिए पूरी दुनिया के इंसानों को पैगाम पहुंचाना, इसके साथ ही नियत करें कि जो हैं यहाँ जिनके कवायद पूरे हैं हालात बनने पर, हम 7 महीने और साल के लिए अल्लाह के रास्ते में जाएंगे। और यहाँ पर अपने मुल्क में साल पैदल जमातें, एक एक गाँव, एक एक घर, एक एक इलाके में पहुँचना और सारे इंसानों की नीयत करके एक एक को ये पैगाम पहुँचाना, ऐ दुनिया वालों अल्लाह के दात पर यकीन कर लो, अल्लाह पर ईमान ले आओ, अल्लाह के अहकाम को नबी के तरीक़े पर मान लो और ऐ उम्मत मुहम्मदिया हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेहनत को हुजूर के तरीक़े पर करने वाले बन जाओ। इस मेहनत में क्या है? रोज़ाना दावत देना, मखलूक से अल्लाह की तरफ बुलाना, असबाब और अमवाल से आमाल की तरफ बुलाना और दुनिया से आखरत की तरफ बुलाना कि अल्लाह ने हमें आखरत के लिए बनाया है, हम आखरत की तरफ जा रहे हैं, और फ़दाइल की तालीम के ज़रिए अपनी ज़िंदगियों में हर शोबे में अल्लाह के अहकाम के मुताबिक उन शोबों को बजा लाना और भाई इबादात और ज़िक्र का अहतमाम करना और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक और आप वाली नीयत और शफ़क़त वाली हमदर्दी वाली नीयत के साथ सारे इंसानों की नीयत करके हर एक को दावत देना। तो इस के लिए तैयार है ना इंशाअल्लाह साथी? अब आप हजरात माशाल्लाह नियत कर लें साल के लिए।